सो वी आर स्टार्टिंग ए न्यू टॉपिक कॉल्ड अकाउंट्स रिसीवेबल। तो हम पहले क्या देखते हैं कि अकाउंट्स रिसीवेबल, व्हाट इज दिस अकाउंट्स रिसीवेबल। ओके, सो अकाउंट रिसीवेबल, इट्स वेरी क्लियरली अंडरस्टूड व्हेन यू मेक अ क्रेडिट सेल। ओके, सो डेफिनेटली इन द फ्यूचर यू सपोज टू गेट दैट अमाउंट फ्रॉम योर कस्टमर। सो वॉट एवर द अमाउंट यू आर सपोज टू गेट इन द फ्यूचर फ्रॉम योर कस्टमर इज नथिंग बट द अकाउंट्स रिसीवेबल। ओके, इट एज अकाउंट्स रिसीवेबल। So I'm just writing a point over here regarding this account receivable. उसका एक छोटा definition we can like see here. So this is the point, this is the arrow, and accounts receivable just a second. So we are seeing what is accounts receivable. So accounts receivable often called as even trade receivable. And there is even one more like version of this, notes receivable. तो वो हमें हमारे syllabus में नहीं है, but वैसा भी होता है. Okay. Often called as trade receivable are the amounts. These amounts are owed by the customers to us. Okay. Owed to an entity by its customers. So it's very clear कि receivables क्या है. And basically हम इसके बारे में एक छोटा सा एक स्लाइड भी देख लेंगे, उसमें हमको थोड़ा सा एक इंफॉर्मेशन मिल जाएगा. So accounts receivable. So what are we seeing here? A receivable is an amount due from another party. Can you see the screen? Yes, sir. So a receivable is an amount due from another party. So you can see a graph here. This graph shows Abercrombie and Fitch. It's a fashion. I can say it's a sports come fashion brand. They make clothing. Okay. So they are supposed to get $89 million from their customers. Ab inke customers, these guys are manufacturers. So you can estimate big traders, the traders who trade in all this kind of things, bade malls mein jo bade outlets hain. So those guys will be customers of this, ya bade dealers hain, ya matlab country wide dealers hain, to wo log inse lenge. So like this graph shows recent dollar amounts of receivables. So you can see the dollar amounts of receivables and their percent of total assets for four well-known companies. So the companies are Abercrombie and Fitch, Pfizer, Callaway Golf and John Deere. So ye char US based companies hain, inke ye sab receivables hain, theek hai. Aur ye inka 2.9% ka batata hai, 7.2, 16 and 57% percentage of total sales, theek hai na. यानी इनका 2.9% जो भी सेल्स ये करते हैं वो क्रेडिट में करते हैं, तो वो उनके लिए क्या होता है, रिसीवेबल. ये 7.2% करते हैं, ये 16% की कैटेगरी में, ये 57% अपना सेल्स जो है क्रेडिट में करते हैं. डिपेंड्स अपॉन द बिजनेस. जैसे होटल बिजनेस में यू वोंट सी एनी गाय हु विल बी कमिंग एंड आस्किंग यू क्रेडिट की मुझे ये खाना आप उधार में खिला दो, नहीं, वो आपको स्पॉट पेमेंट करेगा, खा लेगा, अफोर्डेबल होता है. बड़े बड़े चीज़ों में, बड़े बड़े जब एक बहुत ही कॉस्टली आइटम होता है या ऐसा कोई सेक्टर है जैसे क्लोथिंग सेक्टर हुआ, वहाँ पर बहुत हद तक क्रेडिट चलता है ना. सो दिस ग्राफ शोज रीसेंट डॉलर अमाउंट्स ऑफ रिसीवेबल्स एंड देयर परसेंट ऑफ टोटल एसेट्स फॉर फोर वेल नोन कंपनीज. सो अ कंपनी मस्ट ऑल्सो मेंटेन अ सेपरेट अकाउंट फॉर ईच कस्टमर दैट ट्रैक्स हाउ मच दैट कस्टमर परचेजेस has already paid and still owes. तो इसका बोलने का मतलब है आप एक कस्टमर को अगर सामान बेचते हो, तो सपोज मेरा एक कस्टमर है, उसका नाम है ए, तो उसको मैंने 10,000 का सामान बेचा क्रेडिट पे, उसका मैं एक अकाउंट मेंटेन कर रहा हूँ, ठीक है ना, मिस्टर ए का. तो मैं अकाउंट मतलब मैं ऑफिशियली क्रेडिट डेबिट के टर्म्स में नहीं बता रहा हूँ, उसका 10,000 रुपये का अकाउंट है, मेंटेन कर रहा हूँ, पुराना बैलेंस है. इस साल उसने मेरे से और एक 2,000 का सामान खरीदा है. ही हैज परचेज सम 2,000 रुपीज बहुत गुड्स फ्रॉम मी. So and he has also cleared some old due of 5,000. Okay, so this still goes on. So what are we seeing here? We are seeing that
a customer, a company must also maintain a separate account for each customer. So I have Mr. A, Mr. B, Mr. C, and they are my separate customers, and I maintain their separate accounts. Why I maintain their separate accounts? To keep a track of their payments and how much they have purchased from me. The track, how much the customer purchases, yani usne mujhse kitna purchase kiya, kitna pay kiya, aur kitna mujhe pay karna baki hai. So you can see here, I'm clearly showing he already is supposed to pay me this much. He has taken a new purchase of 2000. I'll write a purchase. And he has paid me some 5000 of some old. He had to pay me 10,000. Okay, out of that, he has cleared 5000. So isne purchase kiya itne ka, matlab itne ka aur outstanding hai. To abhi mere receivables 12,000 hai. Usme se usne mujhe purana kuch clear kiya 5000. To kitna ho gaya mere paas 7000. Theek hai. Aur abhi still aur mere paas se leke jayega to aur 2000. Yani credit purchases karega. Mere liye wo credit sales hoga. So for him it's a credit purchase. Okay. For me it's a credit sales. Credit sales for me and credit purchase for him. ठीक है. So all this is like simple way. आप आराम से इसको समझ सकते हो कि ये क्या चल रहा है यहाँ पर. It's nothing but simply maintaining a summary or a account of a customer who is the regular customer of my particular business or shop. He regularly purchases goods from me. He regularly on regular basis he makes payments to me. And at the end of the year, what I am seeing here, 9,000 is still outstanding from him. इतना receivables है मेरा. ठीक है ना. Fine. That's it. Now, next point. So how will you record your receivables? So let's go ahead. Then we will concentrate on our slides. Okay. So the recording of a receivable which often coincides, you know, like आपके लिए ये एक revenue ही है, ठीक है ना? क्योंकि आप क्या करते हो अपने अपने income statement में जो sales लिखते हो, वो sales आपका cash credit दोनों मिला के होता है, आप उसको अलग-अलग नहीं बताते हो, ठीक है? ठीक है ना? ये sales का amount तो like पूरा का पूरा combined लिख देते हो, और ये credit sales जो आपने किया, जिसका पैसा आना है, balance sheet में आप debtors के form में दिखा देते हो, है ना? So the recording of a receivable which often coincides with revenue recognition is consistent with the accrual method. So we here follow accrual system of accounting, accrual basis of accounting, or accrual method of accounting. Why? Because we want to show everything in this year, whether it may be a next year payment which we are supposed to receive. यानी outstandings, prepaids भी हम इस साल दिखा सकते हैं. And you clear know what is the accrual accounting. यानी अगर मैं यहाँ पर credit sales कर रहा हूँ, तो मैं sales में तो पूरा 5 lakhs दिखा रहा हूँ, लेकिन उसका outstanding, यानी जो मुझे आना है उसको मैं balance sheet में asset side में debtors के तौर पे भी लिख रहा हूँ. वो पैसा मेरा अगले साल भी आ सकता है. यानी अगर December में मेरा sales हुआ है credit sales, तो मेरा वो पैसा January में भी आ सकता है. तो मेरे लिए वो receivables हैं. And मैं receivables को I am showing in my balance sheet. So is it a It comes under accrual accounting or not? Okay. And definitely. And accrual accounting में suppose salaries वगैरह मुझे pay करना है, तो ये साल का पूरा salaries मेरा कितना है, मेरे employee को pay करना शायद 10,000 per month, तो 1,20,000 तो मैं इसको pay करना है, ठीक है ना? 1,20,000 तो मैं कैसे दिखाऊंगा salary? Salary अभी तक तो मैंने 1 lakh pay किया है, ठीक है? और फिर add outstanding salaries 20,000. So I'll show 1,20,000 completely as an expense, and 20,000 में liability side में outstanding बता दूँगा. So this is accrual system or not? Yes, I'm also recognizing this. Okay. Is consistent with the account. Okay. Then next point. Consistent with the accrual method of accounting. Fine. Next point. Receivables को कैसे दिखाएंगे आप? Receivables को कल हमने क्या मतलब उसका एक दो division बताया था मैंने. Receivables आपके current भी हो सकते हैं, non-current भी हो सकते हैं. There can be current receivables, there can be non-current receivables.
ये मैक्सिमम विद इन अ स्पैन ऑफ 1 year, 6 months to 1 year. Like within a span of like 6 months to 1 year, यानी इसके बीच में ये like beyond 1 year, ठीक है. तो अगर लाइक लॉन्ग टर्म होगा तो उसे हम नॉन करंट रिसीवेबल्स बोलेंगे. यानी अगर हमने किसी को एक अपार्टमेंट सेल किया है, ओके, किसी को हमने एक अपार्टमेंट सेल किया है, एक सेकेंड, सो सपोज वी हैव सोल्ड सम अपार्टमेंट टू समवन. अब ये अपार्टमेंट हम चाहे तो हम उसको सेल्फ फाइनेंस भी कर सकते हैं, या वो कहीं से बैंक से भी फाइनेंस लेके आ सकता है. सपोज वो पैसा अगर हमें अगर वो हमें एक 3 years या 5 years के बाद देने की हाँ बोलता है, तो व्हाट विल यू से, इट्स अ करंट रिसीवेबल और नॉन करंट रिसीवेबल? नॉन करंट रिसीवेबल. श्योर, तो इट्स अ नॉन करंट रिसीवेबल. ओके, सो दैट्स व्हाट इट इज, इट्स वेरी क्लियर. So, receivable should be separated. आप उसको करंट भी बता सकते हैं, नॉन करंट भी हो सकता है आपको, ठीक है ना. लेकिन वी आर डीलिंग मोस्टली विद दिस. ओके, सो मोस्ट ऑफ द एंटिटीज डील विद दिस, एंड हियर आवर मैटर ऑफ कंसर्न इज करंट रिसीवेबल्स. सो दिस पर्टिकुलरली करंट रिसीवेबल्स आपके एक ऑपरेटिंग साइकिल में एक्सपेक्ट किया जाता है, ठीक है. सो योर ऑपरेटिंग साइकिल इज बेसिकली विद इन अ ईयर स्पैन ऑफ टाइम. नाउ The next question which arises is, आप अपने accounts receivable या current receivable को आप अपने balance sheet में कैसे बताओगे? How will you report this in your balance sheet? Okay, so the point here is, current receivables, we already discussed yesterday, it was like at the net realizable value. So no. Current accounts receivable are reported in the balance sheet at net realizable value. Okay, that is not, sorry, that is gross, that is accounts receivable, yeah, net of allowance. We'll see afterwards what these are. Allowance for uncollectible accounts, allowance for sales returns, and billing adjustments. Very simple. Like आपको जो पैसा नहीं आएगा, whatever the money you expect you will not receive in the future, seeing a person's intention, ठीक है ना. आपने क्या किया, एक को एक सामान भेज दिया और उसको बिल बना के दे दिए, एंड आफ्टर 10 days यू कॉल हिम एंड आस्क हिम टू मेक द पेमेंट. वो आपके फोन्स काट रहा है, ही इज काइंड ऑफ नॉट गिविंग यू अ प्रॉपर रिस्पॉन्स, देन यू अंडरस्टैंड या दिस मनी इज गॉन. तो आप क्या करते हो, एज सुन एज पॉसिबल यू रियलाइज दैट देर इज अ इश्यू फॉर यू टू गेट मनी फ्रॉम दैट गाय, यू रिकग्नाइज इट, ठीक है ना. Definitely, you recognize your expenses when you incur rather than when you pay. Okay, am I right? So when that guy definitely shows his intentions, it's very clear that it is not going to be received and that is a loss for you. तो आप उसको मतलब बता देते हो कि ये हमारा एक तरीके से एक नुकसान हो गया है, ठीक है ना. तो आप यही सोचते हो कि suppose we made a sales of 1200 rupees to him, 1000 he already paid. And 200 is supposed to pay us, and वो उसके लिए हमको परेशान कर रहा है, तो हम क्या समझ जाते हैं कि अभी तो हमारे पास इतना ही आया ना, वो तो हमें नहीं आएगा. तो we still show that our receivables of this 200 is again
the one which we are not supposed to receive from him, and we are doubtful and skeptical regarding that. So what we'll do, 1200 is what? Out of that cash is paid 1000 and 200 we won't receive. So ye hamara loss mein chale jayega, theek hai na? So abhi hamare paas definitely hamare paas kitna hai cash? 1000. And that is what we have received from him. And still receivable kitna hai? 200. But doubtful hai, nahi hoga, nahi receive hoga. Toh hum ise kya karenge? Loss ki tarah dikha denge. That's it. Bad debts bolo ya jo bhi aap bolna hai, bol sakte ho. Theek hai na? So nothing to worry about. I'll show you like in the formula way, like how you can show your accounts receivable. And you have to show that in the balance sheet at net realizable value. So what is this net realizable value? Let's see. This gross. Is nothing but gross accounts receivable. Realizable gross accounts receivable. Minus allowance. Receivable minus allowance. Ab ye allowance kyu banate hain? We will give a detailed focus on this. Why are we maintaining allowance for uncollectible accounts? Sir, isme ye minus allowance for uncollectible accounts or allowance for sales return, ye sab bhi aata hai? Ki only allowance for returns uncollectible? Returns to aata hai ya na. Returns agar hai to returns bhi adjust karenge. Okay. Is equal to net realizable. Hello? Haan, sir. Is equal to net realizable value of accounts receivable. So we will see what is this allowance for accounts, uncollectible accounts within some time. Okay. Acha, ye to aapka ho gaya short term ke liye. For short term, you will receive in this, you will record or report in your statements in this particular figure or this particular value. Then what about the non-current receivables? Non-current receivables are measured at net present value of future cash flows. So non-current receivables are measured at net present value, NPV, of future cash flows. Okay, so already you should be knowing how to how to find out the NPV. Aapka ek outflow hoga. Mine. Yani aap jo bhi kuch purchase karoge, like 1 lakh ka, wo aapka outflow hoga. Ye purchase aap kya karoge, jo bhi aap karke leke aaye ho, whatever you have purchased, you will again sell it. To aap usme 20,000 ka ek bar bech diye, to you got an inflow of 20,000. Phir 30,000 ka goods bech diye, you got an inflow of 30,000. Phir आपने कुछ 40,000 का गुड्स बेच दिया, आपको इनफ्लो मिला, एंड यू डेफिनेटली वांट टू रिमूव ऑल द एक्सपेंसेस व्हाट एवर यू आर इनकरिंग फॉर दिस. ओके, वो निकालेंगे तो आपको क्या मिलेगा? आपका नेट कैश फ्लो. एम आई राइट? आपका डिस्काउंटेड कैश फ्लो. सो दिस यू आर सपोज टू रिसीव आफ्टर 1 ईयर, 2 ईयर, 3 ईयर. ओके, एंड यू डेफिनेटली नो दैट इन द फ्यूचर यू आर गोइंग टू हैव यू आर गोइंग टू इनकर सम एक्सपेंसेस, समथिंग ऑन दिस पर्टिकुलर कैश रिसीवेबल्स. ओके, तो आप उसका एक डिस्काउंट फैक्टर लेते हो 10%. यानी आप ये 10% से इसको डिस्काउंट करोगे, ठीक है ना? एज पर द टाइम, पीरियड, आप इसको 10% से डिस्काउंट करोगे तो आपको क्या आएगा? डिस्काउंटेड कैश फ्लोज आ जाएगा. डिस्काउंट का मतलब क्या होता है? आप उसमें से कुछ निकाल दे रहे हो, कुछ अमाउंट निकाल दे रहे हो जो आप समझते हो आपके खर्चे या वक्त के साथ कोई इन्फ्लेशन, ये सब सोच के आप उसमें से निकाल देते हो. तो आपको क्या आता है? आपको आता है सपोज लाइक कुछ भी अमाउंट आता है, ठीक है ना? सो नॉन करंट रिसीवेबल्स आर मेजर्ड एनपीवी ऑफ फ्यूचर कैश फ्लोस. तो मतलब अब इसका एनपीवी आपको आ गया है 1000. आपने 1 लाख का गुड्स बेचा, अब आपको 1 लाख का गुड्स का पैसा आना है. तो सपोज अगर 80,000 आ गया आपको, मतलब जो भी है, अब स्टिल आपको 20 आना है, तो ये समझ लो आपका रिसीवेबल्स हो जाता है, ठीक है ना? वैसे भी हमें ये तो है नहीं, और हमें इसके ऊपर जाना भी नहीं है, बट आपका जो भी मतलब रिसीवेबल ज्यादा होगा तो सरप्लस कैश आ गया. नहीं, अगर ये ज्यादा नहीं होगा तो मतलब अभी आना बाकी है. आना बाकी है मतलब उसको क्या बोलेंगे? रिसीवेबल्स बोलेंगे. Am I right? हाँ सर. नाउ लेट्स गो फॉर द नेक्स्ट टॉपिक.
So now next is the direct write-off method. तो अभी हम लोग क्या करेंगे, पहले डायरेक्ट राइट ऑफ मेथड में नहीं जाएंगे. डायरेक्ट राइट ऑफ मेथड में जाने से पहले कुछ स्लाइड्स हम देख लेते हैं, ठीक है? सो दिस इज व्हाट वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड. नाउ लेट्स गो फर्दर. तो अब आप ये क्वेश्चन देखो कि आपने किसी को गुड्स बेचा है क्रेडिट पे, ठीक है ना, उसकी जर्नल एंट्रीज हमें कैसे रिकॉर्ड करनी है. So on July 1st, Techcom had a credit sale of $950 to Comp Store and a collection of $720 from RDA Electronics. यानी हमने Techcom जो है, ठीक है ना, उसने $950 का सेल किया है Comp Store को. तो इससे हमें पैसा आना है, इससे एंट्री क्या होगी हमारी, अकाउंट रिसीवेबल टू सेल्स. रिसीवेबल टू सेल्स, हाँ. Of course, this is not a cash sale. This is a credit sale. Am I right? So whenever you have a credit sale, India में हम क्या करते हैं? India के perspective में हम लिखेंगे comp store to sales. वो वही बता रहे हैं. India में हम क्या करते हैं? Customer का नाम लिखते हैं. लेकिन अगर आप US में या UK में देखोगे तो account receivable maintain, वो लोग account receivables बोल के एक single account maintain करते हैं, जिसमें सारा का सारा जो भी receivable होता है वो एक ही account में दिखाते हैं, ठीक है ना? हम क्या करते हैं? Customer के नाम के हिसाब से लिख देते हैं. जब sole trading business के लिए customer का नाम all right होता है. सोल ट्रेडिंग बिजनेस का मत देखो, अगर आप कंपनी के पर्सपेक्टिव से देखते हो तो एक अकाउंट रिसीवेबल अकाउंट मेंटेन होता है. तो इट इज अंडरस्टूड फैक्ट कि डेबिट द रिसीवर अगर हम बोले डेबिट द रिसीवर हमारा कौन है? कॉम स्टोर. हमारा जो भी हमारे पास से सेल्स जा रहा है, गुड्स जा रहा है, उसको वही रिसीव कर रहा है. तो उसकी एंट्री वेरी क्लियर है, अकाउंट रिसीवेबल या कॉम स्टोर टू सेल्स. तो दिस इज अ क्रेडिट सेल्स, एम आई राइट? हां सर. So how much you have made a credit sales of how much? $950. अच्छा, और एक कस्टमर से आपको पैसा आ गया, वो कस्टमर है आपका RDA Electronics, जिसको आपने पहले क्रेडिट में बेचा था. तो कैश टू, अगर हम चाहें तो RDA Electronics लिख सकते हैं, नहीं तो अकाउंट रिसीवेबल लिख सकते हैं, ठीक है ना? हाँ सर. हाँ, यहाँ तक सब क्लियर? हाँ सर. चलिए आगे बढ़ते हैं. So now we have done sales on credit. So, वो सेल्स ऑन क्रेडिट ऐसा था कि अकाउंट रिसीवेबल टू सेल्स, यानी कॉम स्टोर से हमको पैसा आना है. कॉम स्टोर को हमने क्रेडिट में गुड्स बेचा है, उससे हमें पैसा आना है. तो रिसीवेबल लिख सकते हैं, ठीक है ना, या डेबिट रिसीवर कॉम स्टोर, जो भी हो सकता है, आप कैसे भी सोच सकते हो. क्रेडिट व्हाट गोज आउट गुड्स इन द फॉर्म ऑफ सेल्स. सो क्रेडिट व्हाट गोज आउट गुड्स इन द फॉर्म ऑफ सेल्स, he is the receiver, or we are supposed to receive money from him since we have made a credit sales, so receivables. So ye ho gaya aur hamara ye RDA Electronics se paisa aa gaya. Ab hum isko kya karenge, inka ek account maintain kar lete hain hum log, aur hum dekhte hain ki hamare paas at the end kya receivables ka status hai, yani hamare paas abhi receivables kya hain, theek hai. So general ledger, ye hai general ledger, ye general hai jisme hum अपने पास लाइक अकाउंट रिसीवेबल का एक जर्नलाइज्ड अकाउंट बना के रखते हैं. जैसे जनरल लेजर है, सारे के सारे जितने भी अकाउंट रिसीवेबल है हम सबको इसमें दिखा सकते हैं, ठीक है. और ये है हमारा अकाउंट रिसीवेबल लेजर कस्टमर वाइज, यानी कॉम स्टोर भी हमारा एक कस्टमर है, RDA इलेक्ट्रॉनिक्स सभी हमारा एक कस्टमर है. गलत है? सही है? सही है सर. सो ये है हमारा जनरल लेजर. इन जनरल लेजर वी विल शो the total of all the receivable balances, and these are the single customer accounts. Yani single customers are RDA Electronics is one of our customers, Comp Store is one of our customers. So we are maintaining two different accounts, and these two are receivables ledger accounts, different or single receivable ledger account, theek hai na? And at the end of the year we'll see how much are receivables, ठीक है ना? Okay, fine. So let's go ahead. So it's pretty simple. So ये हमारा देख सकते हैं कि हमारे पास पहले से जून 30 हमारे पास शुरू से 3000 का receivables पहले से आना है. ये receivables हमारा पहले से है कि नहीं है? हाँ सर. और इस ये अभी रिसीवेबल्स में और एक डेबिट जुड़ गया, यानी आपके रिसीवेबल्स बढ़ते हैं तो डेबिट बैलेंस,
है ना, आपका रिसीवेबल आपका एसेट है और एसेट इंक्रीज इन करंट एसेट्स इज डेबिट, तो वो आपके डेबिट में आ गया और आपको लाइक वो हो गया 3950। उसके बाद आपको कुछ पैसा जो पुराना जो आपका पैसा जो अटका हुआ था, या अटका हुआ नहीं बोलूंगा, जो पैसा आपको रिसीवेबल था यानी आरडीए इलेक्ट्रॉनिक से आपको आने का था, वो पैसा आपको आ गया, तो उसको हम क्या कर देंगे, क्रेडिट। क्रेडिट करेंगे कि नहीं करेंगे? हाँ सर क्रेडिट करेंगे। कैसे क्रेडिट करेंगे इसको? ये तो आना है अभी। हाँ, अकाउंट रिसीवेबल टू सेल्स, अकाउंट रिसीवेबल टू सेल्स किए तो क्रेडिट सेल्स तो एडअप करते जा रहे हैं और पैसा आ रहा है तो कैश टू अकाउंट रिसीवेबल, तो अकाउंट रिसीवेबल में बाई कैश लिखेंगे ना, वो तो क्रेडिट हो जाएगा। तो ये अभी हमारा 3950 में से हमें 720 रिसीव हो गया, तो अब हमारा रिसीवेबल कितना है, 3230। दैट्स इट। अब उसको अगर हम लोग सिंगल सिंगल करके देखते हैं तो भी हम देख सकते हैं हमारा कितना आना है। आरडीए इलेक्ट्रॉनिक्स, इसको हमने इससे हमें 1000 रुपए आने थे, उसने हमें कितने दे दिए, 720। तो अब स्टिल कितना आना है, 280। तो वो हमारा रिसीवेबल है, यस। और इससे हमें 2950 आने थे और स्टिल उसने हमसे फिर क्रेडिट में सामान खरीदा है 950 का, तो अब कितना आना है उससे हमें पूरा 2950, तो भी हमने ले लिया। दोनों मिला के हमारा रिसीवेबल्स टोटल कितना हो गया, 3250। दैट मींस अगर आप एक जनरल लेजर भी अगर मेंटेन करते हो तो भी एक ही बैलेंस होता है, अलग अलग करते हो तो भी एक ही बैलेंस होता है, ठीक है? हाँ सर। ओके, वी आर मूविंग फॉरवर्ड। सो क्रेडिट सेल्स, अच्छा ये एक छोटा सा मतलब ये प्रॉब्लम करे ना अगर तो भी चलेगा, बट ठीक है करवा देते हैं। क्रेडिट कार्ड सेल्स, एडवांटेजेस ऑफ अलाउिंग कस्टमर्स टू यूज क्रेडिट कार्ड्स। अगर आप अपने कस्टमर्स को बोलते हो कि आप क्रेडिट कार्ड यूज कर लो, एक्चुअली में ये हमें है नहीं लेकिन अगर सिचुएशन देता है तो क्या करें, हो सकता है कुछ। सो कस्टमर्स क्रेडिट इज इवेल्युएटेड बाय द क्रेडिट कार्ड इश्यूअर, ठीक है ना, जो भी क्रेडिट कार्ड इश्यूअर होता है वो कस्टमर को क्रेडिट कार्ड देने से पहले उसका एक इवेल्युएशन करता है, उसका क्रेडिट वर्थिनेस चेक करता है। और क्रेडिट कार्ड से फायदा हमें क्या है, सेल्स इंक्रीज बाय प्रोवाइडिंग परचेज ऑप्शंस टू द कस्टमर। हम उसको क्रेडिट कार्ड से बेचने के लिए हम उसको बोलते हैं साहब आपके पास नहीं है तो आप हमारे से परचेस कर सकते हो, हमारे पास क्रेडिट कार्ड है। कहीं आप देखते हो आजकल कैश बहुत से लोग होल्ड नहीं करते, कहीं होने के बाद भी होल्ड नहीं करते क्योंकि वो उसको एक डेंजर समझते हैं कि कोई ना कोई कैश कहीं घूम गया वगैरह। कार्ड तो क्या है, ब्लॉक करवा सकते हैं, है ना। अब इसमें हम क्रेडिट कार्ड में द रिस्क ऑफ एक्सटेंडिंग क्रेडिट आर ट्रांसफर टू द क्रेडिट कार्ड इश्यूअर, यानी जो भी मतलब हम उसको क्रेडिट का अभी हमारे ऊपर कोई टेंशन नहीं है, हमें रिसीवेबल्स वगैरह कुछ भी नहीं है, ऑन स्पॉट वो हमें पैसा दे रहा है और उसको हमको पेमेंट नहीं करना है, क्रेडिट कार्ड इश्यूअर को पेमेंट करना है, आई एम राइट? नाउ ही हैज टू पे द क्रेडिट कार्ड इश्यूअर, उनका आपस का जो भी है वो है, हमें हमारा पैसा आ गया, इसको हमें क्रेडिट देना नहीं पड़ा और क्रेडिट कार्ड पे वो क्रेडिट परचेज ही कर रहा, वो एक तरीके से उसके लिए तो एक आउट, उसके लिए तो वो या तो हमें पैसा देना होगा या तो क्रेडिट कार्ड ईश्वर को देना होगा। तो इसमें तो क्या हो रहा है, हमारा फायदा है, हमें तो पैसा आ जा रहा है, हमारे लिए आउटस्टैंडिंग कुछ नहीं बच रहा है लेकिन क्रेडिट कार्ड ईश्वर के लिए आउटस्टैंडिंग है। ठीक है, वो उसको मैनेज कर सकते हैं, उनका बिजनेस है, वो अपना एक तरीके से एक वे में चलाते हैं, दैट इज अप टू देम। ओके, सो नाउ अगर मिस्टर ए मेरे पास सामान खरीदने आता है तो आई एम नॉट गिविंग एनी क्रेडिट टू हिम, आइदर आई एम टेलिंग हिम दैट आई हैव अ क्रेडिट कार्ड ऑप्शन, यू कैन स्वाइप इट एंड यू कैन परचेज द गुड्स, एंड अब उसका जो भी आउटस्टैंडिंग होगा वो ईश्वर को होगा, सो दैट इज हिज हेडेक। नाउ इससे हमें फायदा क्या, कैश कलेक्शन सर क्विकर। नाउ ऑन जुलाई 15 टेककॉम हैज $100 ऑफ क्रेडिट कार्ड सेल्स विद अ 4% फी, यानी टेककॉम ने क्या करा, किसी को क्रेडिट कार्ड किसी को सेल्स किया है, ठीक है ना, और वो सेल्स का पेमेंट उसने क्रेडिट कार्ड के ऊपर किया है, ठीक है ना, मतलब कस्टमर को बोला है कि आप टेककॉम हैज $100 ऑफ क्रेडिट कार्ड सेल्स, यानी क्रेडिट कार्ड से उसने मतलब जो भी है सेल्स किया है लेकर, और उसने मतलब 4% कुछ फी चार्ज किया है, एंड $96 कैश इज रिसीव्ड इमीडिएटली ऑन डिपॉजिट, ठीक है। तो आप देखिए कि टेककॉम हैज $100 ऑफ क्रेडिट कार्ड सेल्स, ठीक है, विद द 4% फी, कोई भी क्रेडिट कार्ड सेल्स फ्री में नहीं होता है, उसका चार्जेस होता है, और एंड इट्स $96 कैश इज रिसीव्ड इमीडिएटली ऑन डिपॉजिट, यानी जैसे ही मतलब वो स्वाइप करेगा तो स्वाइप करने के बाद आपको तो पता ही है ना कि वो पैसा हमारे अकाउंट में ट्रांसफर होगा किसके पास से, इश्यूअर के पास से, आई एम राइट? हां सर। लेकिन इश्यूअर क्या करेगा, अपना चार्जेस काट के आपके अकाउंट में पैसा डालेगा, है ना, वो लोग बोलते ना कि 2% लगता, 2% लगता, छोटे छोटे दुकानदार आपको बोलेंगे 2%,
लेकिन आप मॉल्स में जाओगे तो चलता है उन लोग के पास बल्क सेल्स होता है, तो वो लोग उसको बियर कर लेते हैं छोटे मोटे खर्चे, ठीक है। तो हमें क्या हुआ, सामने वाले टेक कॉम एक बिजनेस है, उसने कस्टमर को सामान बेचा और वो भी $100 का, और उसने क्रेडिट कार्ड दिया, क्रेडिट कार्ड देके बोला कि हाँ, या क्रेडिट कार्ड स्वाइप किया इनके पास, स्वाइप करते क्या हुआ इनके अकाउंट में पैसे कितने आ गए, 96, बाकी ₹4 किसमें कटे, क्रेडिट कार्ड के चार्जेस, ठीक है। और सेल्स कितने का हुआ इनके पास, $100, सो कैश 96 आ गया, क्रेडिट कार्ड एक्सपेंस $4, डेबिट ऑल एक्सपेंसेस एंड सेल्स $100, दैट्स इट, क्रेडिट व्हाट गोज आउट गुड्स इन फॉर्म ऑफ सेल्स। Now, credit card sales. If instead TechCom must remit electronically the credit card sales receipts to the credit card company and wait for $96 cash payment, अगर ये पैसा suppose उसको on spot नहीं आता और उसको ये पैसा वो कंपनी से आने का होगा, ठीक है ना, अभी नहीं कुछ टाइम के बाद, सो वी विल मेक द फर्स्ट एंट्री ऑन द July 15 एंड द सेकेंड एंट्री ऑन July 20 when cash is received. मतलब suppose उसको आने में, जैसे अगर वो आपको एक चेक दे देता है, क्या देता है, चेक, या चेक समझो या क्रेडिट कार्ड का पैसा आपको ऑन स्पॉट नहीं है, 2-3 दिन में आएगा प्रोसेस होके, तो आपके लिए वो क्या हो जाता है, आपके लिए रिसीवेबल होता है कि नहीं होता है। हाँ। और आप एक्सपेंस उसी दिन लाइक रिकॉग्नाइज कर लेते हो कि नहीं कर लेते हो, या उस दिन जब कटेगा तब करोगे, उसी दिन कर लेते, क्योंकि आपका उस दिन इनकर हो रहा है ना, तो आपका जो भी है ये रिसीवेबल है, बिकॉज यू आर सपोज टू रिसीव मनी इन द फ्यूचर आफ्टर 5 days, फॉर एग्जाम्पल यू डिडक्ट द क्रेडिट कार्ड एक्सपेंस एंड सेल्स ऑफ $100 यू हैव मेड, and on June 20 you get your money back, so cash to receivables, that's it. Got it? हाँ सर। जो भी receivables, देखो receivables अभी debit था, अब क्या हो गया receivables credit, क्यों? क्योंकि आपको cash receive हो गया। ये installment account receivable छोड़ देते हैं, ये हमें नहीं है, तो ये आपके सामने एक homework question है, ये आप करना है आपको, करेंगे? ठीक है, ये आप screenshot ले लो या ये रिकॉर्डिंग में रहेगा, उस रिकॉर्डिंग को पॉज करके कर लेना। हाँ सर। ठीक है, शैल वी मूव नाउ, वी आर इनटू द डायरेक्ट राइट ऑफ मेथड, सो वी कैन वैल्यू, अभी हमें अपने अकाउंट रिसीवेबल्स का वैल्यू फाइंड करना है, ठीक है, तो हम उसको कैसे कर सकते हैं, कौन से मेथड से कर सकते हैं, इनडायरेक्ट मेथड से करते हैं ना, तो यूएस गैप में तो से भी कर सकते हैं, अलाउंस फॉर रिसीवेबल्स, अनकलेक्टेबल रिसीवेबल्स, अलाउंस फॉर अनकलेक्टेबल रिसीवेबल्स मेथड से भी कर सकते हैं, तो हम दोनों मेथड देखेंगे, एंड इफ यू वांट टू वैल्यू योर अकाउंट रिसीवेबल बाय यूजिंग डायरेक्ट मेथड, डायरेक्ट राइट ऑफ मेथड, यू कैन डू इट, बट डेफिनेटली ये मेथड यूएस गैप एक्सेप्ट नहीं करता है, वो क्यों नहीं करता है हम देखते हैं अभी, ठीक है, लेट्स सी। सो सम कस्टमर्स मे नॉट पे देयर अकाउंट, यानी कुछ लोग पैसा पे नहीं करते हैं आपको, डेफिनेटली हर कोई पैसा तो पे नहीं करता है ना, हम एक मिस्टर ए है, तो एक मिस्टर ए को अगर हम बोले, जस्ट अ सेकेंड, मिस्टर ए को हमने ₹1,000 का सामान बेचा, ठीक है ना, फर्स्ट जैन को, 10th जैन को हमने बोला कि आप पैसा रिटर्न कर देना, उसने पे कर दिया, ये गुड सैमरिटन है, हर कोई तो गुड सैमरिटन नहीं होता ना, मिस्टर बी को पे, हम लोगों ने गुड्स बेचा फर्स्ट जैन को $1,000 का, बोला कि 10th जैन को पे कर देना, नहीं कर रहा है, फोन नहीं उठा रहा है, कुछ भी नहीं है, पैसा नहीं दे रहा है, फिर एक 15 दिन और घुमा के फिर $500 दिया, क्या कर लेंगे आप, कुछ नहीं कर सकते हैं, तो हर कोई गुड सैमरिटन नहीं होता है, am I right? हाँ सर। So valuing account receivable, some customers may not pay their account and uncollectible amounts are referred to as bad debts. यानी जो कस्टमर आपको पैसा नहीं देते हैं, अब अनकलेक्टिबल का मतलब क्या हो जाता है समझ लो, मतलब वो पैसा अब आपको आएगा ही नहीं, यानी अभी तक मैंने इसको $1,000 का सेल्स किया, क्रेडिट सेल्स, 10th जैन को मुझे मतलब $500 दे देता है, उसके बाद फिर मैं बहुत पीछे पढ़ता हूँ तो 25th को फिर से मुझे $200 दे देता है, अब उसके बाद फिर $100 देता है 30th जैन तक, उसके बाद तो समझ लो उसका ये एक इंटेंशन ही है कि मुझे पैसा देना ही नहीं है,
खत्म। मैं क्या सोचूंगा, मैं उसको 10 बार कॉल करूंगा, फरवरी में नहीं आएगा, तो आई विल जस्ट सी कि मेरा टाइम वेस्ट हो रहा है, मेरा फोन चार्जर से ज्यादा हो जा रहा है, ठीक है, सो आई विल जस्ट पुट इट इन बैंडेड्स। या ऐसे टाइप के लोग का पाला, ऐसे लोगों से मेरा पाला पड़ सकता है पूरे साल भर में, ये मुझे समझ में आ जाता है, तो इसके लिए हम एक अलाउंस भी मेंटेन कर सकते हैं या डायरेक्टली उसको, मतलब देखो अभी मैंने आपको क्या बोला, मैंने आपको अभी क्या बोला कि इससे मुझे पैसा जैसे जैसे आ रहा है, यहाँ पर मेरा उम्मीद खत्म हो गया, लाइक आई हैव नाउ अंडरस्टूड कि इन द मंथ ऑफ फेब्रुवरी दिस गाय विल नेवर पे मी, आई लॉस्ट ऑल होप्स फ्रॉम हिम, ठीक है ना। तो मैं फेब में इसको रिकॉग्नाइज करूंगा, किसको, बैड डेट्स को। तो ये जो होगा ना, ये ठीक है। अब आप सोचो नेक्स्ट पॉइंट पे कि दिसंबर में, मतलब एक कस्टमर है मेरे पास, जनवरी से वो मतलब उसका ट्रांजैक्शन चल रहा है, दिसंबर में उसका $500 ड्यू हो जाता है, ठीक है ना, मतलब $10,000 का वो सामान खरीदता है और पूरा पे करता है 9/5 तक, जैन से लेके अब तक, दिसंबर में नहीं होता है, और फिर हम क्या करते हैं, ये साल खत्म हो जाता है और ये नेक्स्ट ईयर चले जाता है। अब हम क्या करेंगे, डायरेक्ट मेथड में और अलेवेंस मेथड में फ़र्क क्या होता है मैं बताता हूँ। तो ये जो है, आप एक्सपेंडिचर को जिस दिन आपका, मतलब जब भी आपका इंकर होता है, तब अगर आप तब उसको लाइक रिकॉग्नाइज करोगे तो वो गलत हो जाएगा। आपको जब एस्टिमेट हो जाता है कि ये हमारा नहीं आने वाला है, तभी आपको रिकॉग्नाइज कर देना चाहिए, ठीक है ना। तो अब ये जो बैड डेट है, ये बैड डेट कौन सा ईयर का है, 2010 का है। नेक्स्ट ईयर में हम लोग आएंगे 2011 में। तो अब 2011 में जब हम प्रैक्टिकली आ चुके हैं, तब हम देखते हैं ये ₹500 हमारा डूबने वाला है, तो हम उसको उस महीने में जैन फर्स्ट, जो भी जैन का मंथ होता है, उसमें अगर हम $500 रिकॉग्नाइज करेंगे, तो डू यू थिंक दिस इज अ राइट ट्रीटमेंट? नो, क्योंकि इससे क्या होगा, हमारा 2011 का जो प्रॉफिट है वो अंडरस्टेट हो जाएगा और 2010 का जो प्रॉफिट है वो ओवरस्टेट हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये गलत ट्रीटमेंट होता है, तो यही ट्रीटमेंट हमें नहीं करना है। दैट इज द रीजन व्हाई वी डोंट टेक डायरेक्ट मेथड इनटू कंसीडरेशन, एंड वी विल सी एन एग्जांपल विद दैट। लेट अस सी द एग्जांपल हियर, दैट विल गिव यू इवन बेटर क्लैरिटी विद अ गुड अंडरस्टैंडिंग। तो सर फिर अपन इसमें लिए क्यों है डायरेक्ट राइट ऑफ मेथड, जब यूएस गैप एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा है तो? छोटे बिजनेसेस के लिए मैं बताता हूं पूरा, आप पूरा ध्यान से पढ़िए यहाँ पर, ठीक है। डायरेक्ट राइट ऑफ मेथड, आई विल गिव यू रीजन, डायरेक्ट राइट ऑफ मेथड एंड इट्स एग्जांपल, बैड डेट एक्सपेंस और डाउटफुल डेट एक्सपेंस इज एन ऑपरेटिंग एक्सपेंस। यानी जब आपको समझ में आ गया है कि आपका पैसा नहीं आएगा, तो वो आपके लिए खर्चा है, और डाउटफुल डेट्स भी आपके लिए एक एक्सपेंस है, ठीक है। यानी ये बैड डेट तो वो है जो आएगा ही नहीं, डाउटफुल डेट जो है वो आ भी सकता है अगर हमारी किस्मत अच्छी है तो। So when a company sells its goods or renders its service on credit, the following entry is passed. अगर आप एक credit पे goods बेचते हो तो account receivable to sales. Understood fact. When these account receivable fail to pay the amount they owe, the loss incurred by the company is referred to as bad debt expense. In simpler words, bad debt expense is the uncollectible invoices. तो अब आपको यहाँ पर दो method है. There are two methods of reporting the bad debt expense. कैसे? एक तो आप bad debts को डायरेक्ट मेथड, अलाउंस मेथड से बता सकते हो, एक डायरेक्ट मेथड से बता सकते हो। सो अभी हमारा फोकस, प्राइम फोकस है डायरेक्ट मेथड, तो हम पहले डायरेक्ट मेथड में जाते हैं। सो इन दिस आर्टिकल वी विल फोकस ऑन डायरेक्ट राइट ऑफ मेथड, कॉन्ट्ररी टू द ट्रीटमेंट ऑन द अलाउंस मेथड, उसको छोड़ दीजिए आप। हियर वी रिपोर्ट द बैड डेट एक्सपेंस व्हेन इट अकर्स इन द डायरेक्ट राइट ऑफ मेथड, जब होगा तभी रिकॉग्नाइज करेंगे। यानी अभी क्या होता है, अभी जैसे $500 मुझे दिसंबर में आने का है उससे, ठीक है। अब मुझे मतलब वो बोलता है कि मैं दूंगा आपको, मैं पैसा दूंगा बोल के मुझे वो हमेशा एक उम्मीद बंधाता है। दैट मींस ही ऑलवेज सेज दैट ही विल बी गिविंग एंड इन द जनवरी 2011 ही डजंट गिव मी मनी। दैट मंथ आई गेट अ कंफर्मेशन और आई रियली अंडरस्टैंड द इंटेंशंस ऑफ दिस गाय हु हैज in the month of December he has always given me assurances that he will pay me the money, but in January he starts like not picking up my call and he gives like I'm not available, aisa message karta hai, and then wo number hi change kar leta hai. To main January mein, mujhe samajh mein aata hai ki mujhe paisa nahi aayega, to main January mein usko recognize karunga. To ye galat hai na? Haan, ye galat hai. December ka bad debts aap December mein dikhana chahiye kya January mein dikhana chahiye? December ka December mein, just
दिसंबर का बैड डेट दिसंबर में ही दिखाना सही होता है, उसको अगर जनवरी तक प्रोलॉन्ग करेंगे तो वो जनवरी के सेल्स में से जाएगा, जो गलत होगा क्योंकि इस महीने का बैड डेट वो है ही नहीं, वो हमारा दिसंबर का है, बट हमें अभी कंफर्मेशन हुआ कि वो पैसा हमें नहीं आएगा, तो इसीलिए हम क्या कर रहे हैं, जब कंफर्मेशन हो रहा है तभी उसको रिकॉर्ड कर ले रहे हैं, जनरली ऐसे ही करते हैं सब लोग, बट ऐसा नहीं करना चाहिए। उससे क्या होता है, आपका जनवरी का जो परफॉर्मेंस, आपका जो 2000 लेवल का परफॉर्मेंस होगा वो 2010, आपका 2010 का परफॉर्मेंस सही नहीं दिखेगा आपको, क्योंकि ये आपका बैड डेट अभी क्रिएट हो जा रहा है, यानी अभी इंटेंशन उसकी हमें समझ में आ रही कि वो पैसा हमें नहीं आएगा, तो हमें अभी के अभी रिकॉग्नाइज कर देना था उसे, बट हम ऐसे प्रैक्टिसेस में बिलीव करते हैं कि जब कंफर्म होगा तभी हम उसको दिखाएंगे। सो एज पर विच हम क्या कर रहे हैं, उसको 2011 में जनवरी में हम उसको रिकॉग्नाइज कर रहे हैं, तो वो हमारे 2011 के प्रॉफिट को अंडरस्टेट करेगा और 2010 के प्रॉफिट को ओवरस्टेट कर देगा, तो ये गलत होता है ना, अगर ये ऐसा करते हैं तो ये मैनिपुलेशन टाइप का ही दिख रहा है ना। तो देखो अभी, सो द अकाउंट रिसीवेबल इज रिटन ऑफ इन द ईयर कस्टमर प्रोवाइड्स एविडेंस फॉर द इनवॉइस बीइंग इनकलेक्टेबल, तो यहां से मैं फिर से बोलता हूं, इन दिस आर्टिकल वी विल फोकस ऑन डायरेक्ट राइट ऑफ मेथड कॉन्ट्ररी टू द ट्रीटमेंट इन द 11th मेथड, मतलब जो कॉन्ट्ररी मतलब इन कंपैरिजन टू 11th मेथड, वी रिपोर्ट द बैड डेट एक्सपेंस व्हेन इट अकर्स इन द डायरेक्ट राइट ऑफ मेथड, यानी जब बैड डेट इनकर होगा तभी उसको, यानी जब बैड डेट हमें लग जाता है कि अभी होगा, अकर होगा, ठीक है ना, तभी हम उसको दिखाएंगे। सो द अकाउंट रिसीवेबल इज रिटन ऑफ इन द ईयर कस्टमर प्रोवाइड्स एविडेंस फॉर द इनवॉइस बीइंग अनकलेक्टेबल इंस्टेड ऑफ रिपोर्टिंग इट एज अ प्रोविजन इन द ईयर द सेल्स टू द पर्टिकुलर कस्टमर वॉज मेड, यानी मैंने इस पर्टिकुलर लाइक ये जो है, अगर मैं शुरू से एक प्रोविजन बनाता कि 5000 रुपीज का मेरा, 5000 डॉलर्स का मेरा एक साल पूरे में बैड डेट्स होगा, तो मैं इसको तभी रिकॉग्नाइज कर लिया होता, एम आई राइट? हां सर, जिससे मुझे क्या होता, 2010 के प्रॉफिट्स जो भी होंगे उसमें से मैं ये बैड डेट एक्सपेंस रिकॉग्नाइज कर लिया होता और मुझे करेक्ट पिक्चर मिलता, यानी मैंने जब इस प्रोविजन को क्रिएट ही नहीं किया, यानी एक अलाउंस ही नहीं बनाया, तो फिर मेरे पास कोई मतलब मैं इसको बता ही नहीं सकता हूं अभी, तो इसलिए मैं क्या कर रहा हूं, जब हो रहा है, जब नेक्स्ट मंथ में मुझे कंफर्मेशन मिल रहा है कि आएगा ही नहीं, तभी मैं उसको रिकॉग्नाइज कर रहा हूं, जबकि वो बैड डेट किसका है, कौन से सेल्स का है, दिसंबर के सेल्स का है कि 2010 के जनवरी के सेल्स का है, दिसंबर का। That's what. तो दिसंबर के सेल्स का बैड डेट्स, दिसंबर का सेल्स अगर 10,000 है, जो भी है मतलब, उसका बैड डेट्स अगर आप उसी से दिखाओ तो अच्छा, यानी मैं मंथ की बात कर रहा हूं, अगर मैं ईयर की बात करूं तो 2010 का जो भी क्रेडिट सेल्स होता है, 2010 का जो भी क्रेडिट सेल्स होता है, उस क्रेडिट सेल्स में से 2010 में ही 2010 के बैड डेट्स को अगर आप मैच करके निकाल दोगे तो आपको क्लियर पिक्चर मिलेगा आपके प्रॉफिटेबिलिटी का, एम आई राइट? Awesome. 2010 के बैड डेट्स को आप 2011 में जाके निकालोगे तो क्या फायदा है, वो तो गलत ट्रीटमेंट है। दैट इज द रीजन व्हाई डायरेक्ट मेथड इज नॉट फॉलोड, बिकॉज इट इज अगेंस्ट द मैचिंग कन्वेंशन, वो मैचिंग कॉन्सेप्ट को काउंटर करता है, इसीलिए उसे नहीं फॉलो किया जाता है, एंड अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट जो है वो अकाउंटिंग कन्वेंशन पे चलते हैं, नॉट एज पर द विशन विल ऑफ द लाइक एंटरप्रेनर और प्रोपराइटर, ठीक है ना, या बिजनेस जो भी है। सो नाउ द अकाउंट, तो अभी हम एक यहाँ पर एक ये लास्ट ये स्टेटमेंट को फिर से रिपीट करके एक क्वेश्चन देखते हैं, द अकाउंट रिसीवेबल इज रिटन ऑफ इन द ईयर कस्टमर प्रोवाइड्स एविडेंस, यानी मुझे एविडेंस नेक्स्ट ईयर में जाके मिला, तो मैं उसको पिछले साल के एक्सपेंस को इस साल के सेल्स से कैसे निकालूं, गलत हो जाता है, ठीक है ना। तो फॉर एग्जाम्पल, नीना सोल्ड गुड्स टू स्टेफिनी फॉर $5,000 ऑन क्रेडिट, यानी नीना ने 2018 में स्टेफिनी को गुड्स बेचा है, दिस वॉज बुक्ड एज सेल्स इन नीनाज बुक्स एंड एन अकाउंट रिसीवेबल बैलेंस ऑफ 5,000 वॉज रिपोर्टेड फॉर द ईयर एंडेड 2018, मेरे रिसीवेबल्स कौन से ईयर के हैं, ये 2018, और इन 2019 स्टेफिनी फेल्ड टू पे बैक द अमाउंट एंड अ बैड डेट ऑफ 5,000 वॉज रिकग्नाइज्ड, मैं उस बैड डेट को कब रिकग्नाइज कर रहा हूँ, 2019 में, तो ये सही है कि गलत है, गलत है, बिकॉज ये अगर 2018 में रिकॉग्नाइज होता तो उनको सही तरीके से मतलब जो भी है पता चल जाता कि उनका प्रॉफिट क्या होगा उस साल का, क्योंकि बैड डेट इज एन एक्सपेंस, उसको हम पीएनएल में दिखाते हैं, ठीक है ना। इट वुड हैव गिवन अ क्लियर पिक्चर दैट दिस पर्टिकुलर एक्सपेंस बिलोंग्स टू 2018 ईयर, एंड देन यू वुड हैव गॉट अ क्लियर पिक्चर एंड अ करेक्ट प्रॉफिट ऑफ योर्स,
and a correct receivable figures of yours. Am I right? A correct receivable figure of yours. But now since you got to know in the year 2019 that Stephanie will not pay you, and you recognize that in the year of 2019, that's a wrong treatment, because you are trying to you are trying to understate the 2019's profit, and your 2018 profit has got overstated because of your wrong treatment or ill treatment. Ab aisa wrong nahi hai, kuch log karte hain, but नहीं करना चाहिए, ऐसा अकाउंटिंग कन्वेंशंस बोलते हैं, ठीक है ना? हाँ, ये टैक्स अथॉरिटीज के हिसाब से एज पर द टैक्स रिटर्न्स आप कर लो ऐसा, क्योंकि टैक्स रिटर्न्स तो आपके रिसीट्स एंड पेमेंट बेसिस पे होता है, आई एम राइट? वो तो रिसीट्स एंड पेमेंट बेसिस पे, वहां पर अक्रूअल कॉन्सेप्ट नहीं है ना, हम तो रिसीवेबल्स अक्रूअल कॉन्सेप्ट के हिसाब से पढ़ रहे हैं, आई एम राइट? वी आर स्टडिंग द रिसीवेबल्स एज पर द अक्रूअल कॉन्सेप्ट. नाउ सो लेट अस सी नाउ डाउन. Instead of creating a provision, तो इसमें गलती क्या किया नीना ने? नीना has never created a provision. If नीना would have created this provision in the year of 2018, she would have directly recorded this. She would have directly deducted this from the receivables and would have shown this as a bad debt expense in the P&L account. Because she already has a provision of doing that. उसने वैसे provision बना के रखा हुआ है. वो कैसे किया है उसने, आई विल शो यू, डोंट वरी, विद द हेल्प ऑफ अ स्लाइड. ओके, सो लेट्स सी दिस एंड लेट्स गो इनटू द स्लाइड एंड अंडरस्टैंड दिस इन अ वेरी प्रॉपर मैनर. सो इंस्टेड ऑफ क्रिएटिंग अ प्रोविजन ऑन 2018, नीना विल राइट ऑफ द बैड डेट इन 2019 बाय डेबिटिंग द बैड डेट एक्सपेंस अकाउंट एंड क्रिएटिंग द अकाउंट रिसीवेबल अकाउंट एज शोन बी. लेट्स सी हियर, 2018 में ट्रीटमेंट नहीं करके वो कब कर रही है? 2019 में. ओके, हाँ, एक्सक्यूज मी. So now, so instead of creating a provision, यानी इसने provision create नहीं किया. Can you hear me, Tara? हाँ sir, yes sir. हाँ, तो instead of creating a provision, ठीक है ना, तो उसने क्या किया है? Nina will write off the bad debt in 2019. तो 2018 में जो काम करना था वो 2019 में कर रहे हैं.
ठीक है ना, आपका आपको क्लियर तो हो गया ना कि मेरा परफॉर्मेंस गलत आएगा 2019 का, क्योंकि मैं प्रीवियस ईयर के एक्सपेंस को 2019 में दिखा रहा हूँ, है ना। द एक्सपेंडिचर विच आई शुड हैव डेबिटेड इन द ईयर 2018 आई एम डेबिटिंग इन द ईयर 2019, दैट्स नॉट अ करेक्ट ट्रीटमेंट, क्योंकि हम रिसीट पेमेंट बेसिस पे नहीं कर रहे हैं, हम अक्रूअल बेसिस पे कर रहे हैं, तो हम जब भी दिखा सकते थे प्रोविजन क्रिएट करके। अगर प्रोविजन क्रिएट कर लेते तो उसको तभी दिखा देते। कैसे दिखा देते हैं? सपोज 2018 का मैं एक प्रोविजन बना के रखा बेस्ड अपॉन माय पास्ट एक्सपीरियंस कि मुझे हर साल 5000 तक का बैड डेट्स होता है, यानी अनकलेक्टेबल अकाउंट्स, ठीक है ना, यानी एवरी ईयर 5000 डॉलर्स डेफिनेटली आर अनकलेक्टेबल फॉर मी, बिकॉज ये मेरा बहुत साल का एक्सपीरियंस है। आई नो एवरी ईयर 5000 विल नॉट बी कलेक्टेबल, दैट मीन्स इट विल बी अनकलेक्टेबल। तो उसमें क्या होता है, जब मुझे 2018 का अकाउंट्स क्लोज करने का टाइम आया तो मेरे को दिख रहा है कि 500 डॉलर्स का पैसा मुझे आना इस साल में मुश्किल है। आपको समझ में आ रहा है? इस साल में ये पैसा नहीं आएगा, दिसंबर तक भी 31 तक भी मैं बहुत पीछे पड़ा हुआ हूं, बट इस साल ये पैसा आएगा ही नहीं, मुझे समझ में आ गया है, क्योंकि मेरा ईयर तो दिसंबर 31 को खत्म होता है 2018। ये मैंने 5000 का प्रोविजन बना रखा है पहले से ही, और ये मुझे समझ में आ रहा है कि मैं दिसंबर 1 से कॉन्स्टेंटली पीछे पड़ा हुआ हूँ और मुझे पैसा नहीं दे रहा है वो, लेकिन फिर भी दिसंबर निकल गया तो मैं क्या कर सकता हूँ, इसको इसमें से ये 500 वो अलाउंस में मैं एडजस्ट कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता हूँ? डेफिनेटली ना, मतलब मैं क्या करूंगा, इसको बैड डेट्स की तरह दिखा दूंगा, ओके, क्योंकि मैंने एक प्रोविजन बना के रखा हुआ है जिसके तहत ये 500 को मैं बैड डेट्स रिकॉग्नाइज कर सकता हूं। एंड 2019 तक जाकर मुझे ये 2019 में जैन में जब मुझे पूरा ही कंफर्मेशन मिल गया कि वो पैसा नहीं आएगा, 500 में जैन में दिखाऊंगा, तो ये गलत हो जाएगा ट्रीटमेंट। यानी ये आप दिसंबर इस साल के जो भी रिसीवेबल्स हैं, यानी इस साल के आपके जो भी क्रेडिट सेल्स हैं, आप उस क्रेडिट सेल्स से उसका बैड डेट्स उसी ईयर में बताओ। इस ईयर के सेल्स का बैड डेट्स अगर आप नेक्स्ट ईयर के सेल्स में से निकालोगे तो गलत हो जाएगा, ओके। और ये आप इसीलिए आप अगर प्रोविजन मेंटेन करके चलोगे तो ये ट्रीटमेंट आपके लिए पॉसिबल है। प्रोविजन नहीं मेंटेन करोगे तो जब होगा तभी आप निकालोगे, यानी जैन में मुझे कंफर्म हुआ कि वो पैसा नहीं देगा तो मैं जैन में निकालूंगा वो पैसा, ठीक है ना। हाँ सर, दैट इज व्हाट द डिफरेंस इज बिटवीन दिस मेथड एंड दैट मेथड, ठीक है नाउ। और अगर फॉर एग्जांपल वो मुझे पैसा दे भी देता है तो जो मेरा पुराना जो बैड डेट्स हुआ उसको मैं बैड डेट्स रिकवर्ड बोल के दिखा सकता हूँ ना। हाँ सर, दैट्स व्हाट। तो अब क्या हो रहा है देखिए, इंस्टेड ऑफ क्रिएटिंग ए प्रोविजन ऑन 2018 नीना विल राइट ऑफ द बैड डेट इन 2019 बाय डेबिटिंग द बैड डेट एक्सपेंस एंड क्रिएटिंग द अकाउंट रिसीवेबल। तो ये देखो 2019 में कर रही है, और हो क्या रहा है, दिस मींस दैट द बैड डेट एक्सपेंस फॉर द ईयर 2019 हैज बीन ओवरस्टेटेड, यानी आपका एक्सपेंडिचर 2019 में बढ़ गया अननेसेसरली, जो 2019 का एक्सपेंस है ही नहीं, 2018 का एक्सपेंस है वो, क्योंकि 2018 में आपको ऐसा लगना शुरू हुआ कि वो लाइक मुझे पैसा नहीं देगा, ठीक है ना। और वो ड्रैग होता जा रहा है, जब हमें लग जाता है कि सामने वाला पैसा नहीं देगा तो उसे तभी रिकॉग्नाइज करना अच्छा होता है, ना कि जब वो हमें लाइक मतलब नेक्स्ट ईयर में जाके हम उसको कंफर्मेशन हमें पूरा मतलब हम अपने आप को रीअश्योर करके ये सोचते हैं कि हमें अभी पैसा नहीं आएगा, है ना, क्योंकि हम अकाउंट्स मेंटेन कर रहे हैं। तो अगर हम तब दिखाते हैं तो वो हमारे लिए दोनों साल के परफॉर्मेंसेस को गलत तरीके से बताना होगा। सो दिस एक्सपेंस, दिस मींस दैट द बैड डेट एक्सपेंस फॉर ईयर 2019 हैज बीन ओवरस्टेटेड एंड प्रॉफिट हैज बीन अंडरस्टेटेड, यानी 2019 में आपने एक्सपेंस को ज्यादा बता दिया जो आपका एक्सपेंस 2018 का था, जिससे आपका एक्सपेंस ओवरस्टेट हो गया, प्रॉफिट अंडरस्टेट हो गया, है ना। वेयर इज द बैड डेट एक्सपेंस फॉर द ईयर 2019 हैज बीन अंडरस्टेटेड and the profit has been overstated as per the matching principle of accounting. So hence company won't be showing the true and fair view of its financial statements in the direct write-off method. Direct write-off method was used since it violates the basic principles of accounting. So this method delays the recognition of bad debt expense. यानी ये आपका recognition आप कर रहे हो कब? जब 2019 में, यानी जब आपको लग रहा है कि नहीं आएगा,
लेकिन वो जब पैसा नहीं दे रहा है, वो पैसा आपको सीधे सीधे समझ जाना चाहिए कि दिसंबर 1st को वो हमसे 500 रुपए का सामान लेके जाता है, दिसंबर 10th को हम उसको बोलते हैं कि आप हमें अपना पैसा दे दो, ये अभी तक हमारे लिए रिसीवेबल्स है, दिसंबर 10th को पैसा नहीं आता है तो हम उसी दिन समझ जाते हैं कि ये हमें एज पर द टर्म्स एंड कंडीशन पैसा नहीं आ रहा है। और एक हम लोग 7 days का ग्रेस देते हैं तभी भी नहीं आता है तो हमें उसको रिकॉग्नाइज कर लेना चाहिए क्योंकि हम ऑलरेडी एक प्रोविजन बना के रखे हैं। गॉट इट? हाँ सर। क्योंकि टाइम पे पैसा नहीं दे रहा है मतलब डूबेगा ये हाँ। पैसा वो घुमाता जा रहा है घुमाता जा रहा है घुमाता जा रहा है और वो जनवरी में जाके अगर हमें तब हम उसको कंफर्म करेंगे तो गलत होगा। अब आपके दिमाग में सवाल आएगा सर ऐसा तो नहीं होता है, हम भी बिजनेस कर रहे हैं, सब बिजनेस करते हैं, वो तो ऐसे ही करते हैं, जब नहीं आता तब दिखाते हैं। भाई मैं आपको बोल रहा हूँ छोटे छोटे बिजनेसेस जिनके लिए ये बहुत बड़ा अमाउंट हो जाता है, फॉर एग्जाम्पल ठीक है ना, वो ऐसा काम करते हैं वो जब आता है तब रिकग्नाइज करते हैं, यानी जब उसको कन्फर्मेशन होता है तभी रिकग्नाइज करते हैं। बड़े बिजनेसेस, बड़ी कंपनीज, मल्टीनेशनल कंपनीज, एप्पल जैसी बड़ी बड़ी कंपनी, क्या वो ये सब चीजों को सोचते हुए बैठेगी? वो तो पहले ही प्रोविजन क्रिएट करके रख देगी और पहले से उसको रिकग्नाइज कर देगी। हाँ, अगर रिकवर हो गया तो बहुत ही खुशी की बात है, रिकवर नहीं हुआ तो गया। सन में आ रहा है? हाँ, सर, हाँ। आपका बैड डेट का दो ही चीज हो सकता है, या तो रिकवर होना या तो डूबना, ठीक है ना? जब पैसा आ ही नहीं रहा है तो डूब गया समझ जाओ, जब आएगा तब हम अपनी कोशिश में लगे हुए हैं, हम अपनी कोशिश में लगे हुए हैं और हमारी कोशिश के वजह से अगर 2019 में हमको पैसा आ गया तो रिकॉग्नाइज कर देंगे रिकवर्ड बोल के, ये जो ट्रीटमेंट किए थे इसको रिवर्स कर देंगे। समझ में आ रहा है? हाँ सर, हाँ। बस यही आपको समझना है कि आपको अपना माइंडसेट जो है एक सोल प्रोप्राइटर से निकाल के, यानी ये छोटे मोटे दुकानदार क्या करते पता है, ये अभी तो नहीं बताते हैं, अगले साल जब नहीं आएगा नहीं आएगा, जब कंफर्म ही हो गया अब डूबने वाला डूब ही गया तब दिखाएंगे ये। हाँ। इस पर्टिकुलर चीज को रिकॉग्नाइज करने में 2-4 महीने से 6 महीने का भी डिले कर सकते हैं जिससे हाँ। आपका अकाउंटिंग ट्रू एंड फेयर व्यू नहीं देगा। तो इसीलिए बड़े बड़े कंपनीज क्या करती है, उतना वेट नहीं करती, वो बोलती है रिकवरी कब तक करना है तब हम कर लेंगे, इस प्रोसेस में हम लगे हुए रहेंगे। बेटर ये है कि इस साल का जो भी आप स्टेटमेंट बना रहे हो उसमें आप अपने शेयर होल्डर्स को क्लैरिटी दे दो कि आपका कितना पैसा आना था, कितना पैसा आ गया, कितना पैसा नहीं आया, ठीक है ना? जो नहीं आया बैड डेट से, हाँ भाई नहीं आया, मैंने 10th तक का टाइम दिया था नहीं आया, बैड डेट ही हुआ। अब जब फ्यूचर में कभी रिकवर होगा तो वो भी तो आप अकाउंट कर लोगे, है ना? हाँ। आप अपनी टीम को तो पीछे रखोगे कि आप अपना कलेक्शन करके लेके आओ और हमें पैसा दे दो, तो इसके हाँ। लिए आप रिकग्निशन में देर नहीं कर सकते। रिकग्निशन तभी कर देना चाहिए जब आपको समझ में आ जाता है। इट इज प्रूडेंट, क्या है वो? Prudent, yani it is wise to recognize there and then when you think that this money you are not going to receive, yani tab ka tabhi hame samajh mein aa raha hai ki wo hame paisa nahi de raha hai, to it is prudent and it is wise and it is a common sense, ya aap samajh lo ki expenses ko aapko tabhi aapko recognize kar dena chahiye jab aap usko incur kar le rahe ho, hai na, na ki jab aap usko really mein jab wo matlab really uska aap payment karoge ya jo bhi hoga, aapko estimate lag ja raha hai ki ye aapka kharcha हो गया, ये आपका लॉस हो गया है। ये बैड डेट जो है ये आपके लिए लॉस होता है, एक्चुअली लॉस्ट ये आपका, क्योंकि आपका पैसा जो है सेल्स का डूब जा रहा है। तो जैसे ही आपको लग जाता है कि ये पैसा मेरा डूब जाएगा, जिस दिन आपको लग जाता है उसी दिन आपको रिकॉग्नाइज कर देना चाहिए, इसके लिए वेट नहीं करना चाहिए। नाउ सो द पॉइंट्स आर क्लियर, दिस मींस दैट द बैड डेट एक्सपेंस फॉर द ईयर 2019 हैज बीन ओवरस्टेटेड, तो ये आपका पॉइंट क्लियर हो गया। हेंस द कंपनी वोंट बी शोइंग द ट्रू एंड फेयर व्यू, ये भी हमने पॉइंट क्लियर कर लिया। दिस मेथड डिलेज द रिकॉग्निशन ऑफ बैड डेट एक्सपेंस एंड गोज अगेंस्ट द प्रूडेंस कॉन्सेप्ट ऑफ अकाउंटिंग, मैंने आपको प्रूडेंस के बारे में भी बताया। इट इज प्रूडेंट एंड वाइज टू रिकॉग्नाइज द लॉसेस एंड एक्सपेंसेस देयर एंड देन व्हेन यू इनकर इट रादर देन लाइक व्हेन यू विल बी लाइक एक्सपीरियंसिंग इट और व्हेन यू विल बी seeing that it really has happened, tab tak wait karne ki zarurat nahi hai. So any probable outflow of money or loss should be booked as an expense immediately. Maine aapko jo bola wahi wo bol raha hai. Agar aapko aisa probable lagta hai ki future mein ye aapka loss hoga, meri baat dhyan se samajhna, agar December 10 ko baith ke main ye sochta hu ki main January mein use receive kar lunga, galat ho jayega. Mujhe agar aisa lag jata hai ki bande ne 10th ko nahi diya, fir maine usko aur ek 7 days ka grace period diya, mujhe nahi diya, तो समझ जाना चाहिए दो कॉल्स या मैक्स टू मैक्स 20th तक भी हम उसको उसके पीछे पड़े हुए चेस कर रहे हैं, 3 बार हमने उससे मतलब कोशिश कर लिया है पैसे लेने का, समझ जाना चाहिए कि वो पैसा अब नहीं आएगा। आ गया तो अपनी किस्मत अच्छी है, कोई दिन उसको लगा नेक्स्ट ईयर में कि अरे नहीं ऐसा नहीं है, उनको पैसा देना है, वो आके दे दिया तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन हम
ये प्रूडेंट और वाइज होगा कि प्रोबेबल आउटफ्लो ऑफ मनी और लॉस शुड बी बुक्ड एज एन एक्सपेंस इमीडिएटली, यानी ये तो प्रोबेबल है कि वो पैसा हमें आएगा बोल के हम सोच रहे हैं, अभी तो हाथ में नहीं आया ना, नहीं आया तो सीधे सीधे उसको एक्सपेंस के तौर पे इमीडिएटली रिकॉग्नाइज कर दो। ये अकाउंटिंग का बेसिक फंडामेंटल है बॉस, ठीक है ना? हाँ सर, गॉट इट। अब आगे जाते हैं हम लोग, तो ये पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर हो गया। तारा आपको पक्का क्लियर हुआ कि नहीं हुआ मुझे कंफर्म करो। सर पक्का से समझ आ गया सर। बस Since sales are made on credit basis, there are chances of fraud. अब देखो आप जब credit sales किसको करते हो तो सामने वाला पैसा डुबाएगा, जो intentionally करेगा वो तो fraud होगा, and default payments which would result as an expense for company at some point in future. तो इसीलिए जब हमें ऐसा लगता, जब हम एक risk उठा ही रहे हैं, हम किसी को भी credit sales कर रहे हैं क्योंकि हमारी मजबूरी है, हर चीज cash में नहीं बिकेगा, credit में जाएगा, तो जब कुछ चीजें credit में बिकेगी तो इसमें fraud का भी risk होता है। तो इसीलिए आपको यह समझ लेना चाहिए कि मैं एक साल में जब 10 लाख का सेल करता हूं तो मुझे किसी भी हाल में उसमें 50,000 तो डूबेगा ही डूबेगा। अगर हम पहले से ही एस्टिमेशन करके चलें तो हम अगर ये डूब जाता, अगर बीच में ऐसा कुछ एक्सपेंस जैसे बैड डेट हो जाता है तो इसमें से 10-20,000 हमारा समझ में आ गया कि निकल गया, बाकी नहीं है तो वो हमारे अकाउंट में प्रोविजन मेंटेन रहेगा। समझ में आ रहा है? इसको हम कैरी फॉरवर्ड कर लेंगे नेक्स्ट ईयर के लिए। ओके, दैट्स इट। So since sales are made on credit basis, there are chances of fraud and defaults which would result as an expense for the company at some time in future. An estimate shall be calculated each year and booked as an expense in order to avoid the wrong treatment of bad debt expense. यानी आप एक provision बना के रख लो और उसको आप समझ लो कि आपका खर्चा होना ही होना है या हो गया, अब उसमें जितना होना है हो जाएगा, जितना नहीं होगा carry forward हो जाएगा, बस उतना ही है। Awesome. तो आप देखिए डायरेक्ट राइट ऑफ मेथड इज ऑफन यूज फॉर टैक्स पर्पसेस, मैंने अभी बताया है, एंड ओनली एंड कैन बी यूज्ड इफ द बैड डेट एक्सपेंस आर इमेटीरियल। तो अन इमेटीरियल अमाउंट इज 5% ऑफ नेट प्रॉफिट। अगर 5% ऑफ नेट प्रॉफिट अगर आपका है, फॉर एग्जाम्पल अली वन ऑफ योर कस्टमर्स फाइल्ड फॉर बैंकरप्सी इन 2019, ही ओड यू एन अमाउंट ऑफ $400 अगेंस्ट परचेज ही मेड दैट ही कांट पे एनी मोर सिंस हिज बैंक लोन्स एक्सीड हिज नेट एसेट्स, यानी वो बैंकरप्ट हो गया। तो ऐसी चीजें डायरेक्ट राइट ऑफ मेथड इज ऑफन यूज फॉर टैक्स पर्पस एंड कैन बी यूज्ड इफ द बैड डेट एक्सपेंस, मतलब छोटे मोटे खर्चे हैं तो ये आप लगा लो, जो बड़े जो बिगर वे में आपके एक मतलब कंपनी के प्रॉफिट्स को बहुत हद तक इफेक्ट नहीं कर सकते या इम्पैक्ट नहीं कर सकते, तो इमेटेरियल चीजों का कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना? अब देखो, कैन दिस बैड एक्सपेंस बी ट्रीटेड एज द डायरेक्ट राइट ऑफ मेथड इफ द नेट प्रॉफिट फॉर ईयर एंड इट इज 9,000? नहीं कर सकते क्योंकि $450 आ रहा है 5% से, 5% तक आएगा तो आप रिकॉग्नाइज कर लो, 5% से ज्यादा आएगा तो आप डायरेक्ट मेथड को यूज मत करना बोल के वो एक रूल बता रहे हैं, यानी टैक्स अथॉरिटीज के भी अपने कुछ रूल्स होते हैं ना वैसा। तो आपको डायरेक्ट मेथड पूरा क्लियर हो गया? अब हम एग्जाम्पल देखें। हाँ सर, हाँ। ओके, अब अगर हम एग्जाम्पल में जाएंगे तो आपको और अच्छी क्लैरिटी आ जाएगी। So we were speaking some customers, we were discussing some customers may not pay their account, yani paisa nahi pay karenge, uncollectible amounts are referred to as bad debts and there are two methods of accounting for bad debts, direct write-off and allowance. Let us see and go forward. Now TechCom determines on January 23 that it cannot collect $520 owed to it by its customer J. Kent. So ye kya ho jayega aapke liye? आप कब रिकॉग्नाइज कर रहे हो उसको? जनवरी 23 को आपको समझ में आ रहा है कि आपको ये पैसा नहीं आएगा, तो आप उसी दिन उसको रिकॉग्नाइज कर दे रहे हो, ठीक है ना? यानी हो सकता है पुराना सेल्स होगा और उसका पैसा फ्यूचर में आप सोच रहे हो नहीं आएगा, तो जब नहीं आएगा तब बता रहे हो, गलत है। पहले ही अगर उसको प्रोविजन बना के इसको प्रोविजन क्रिएट करके इसको जब ही निकाल देते, क्योंकि मैंने अभी बताया कि इट इज प्रूडेंट और वाइज टू रिकॉग्नाइज लॉसेस when you really incur it, यानी आपको लग गया कि अब ये मेरा पैसा डूब गया तभी बता दो, उसका वेट मत करो कि फ्यूचर में मुझे आ जाएगा या फ्यूचर में उम्मीद है कि आ जाएगा, ऐसा नहीं होता है। सो बैड डेट एक्सपेंस आपका 520, डेबिट ऑल एक्सपेंसेस एंड क्रेडिट योर अकाउंट रिसीवेबल। अकाउंट रिसीवेबल को क्यों हम क्रेडिट कर रहे हैं? क्योंकि आपका ये अकाउंट रिसीवेबल डेबिट कब होता है? जब आपका क्रेडिट सेल्स आप करते हो तो आपका पैसा जब ज्यादा आने का होता है तो अकाउंट रिसीवेबल डेबिट होता है, यानी वो एसेट हो जाता है ना? हाँ सर।
और आपका जब पैसा डूबता है यानी ये आपका पैसा डूब रहा है तो आपका अकाउंट रिसीवेबल क्रेडिट हो जाता है, यानी आपको तो पता ही है, यानी एसेट्स अगर इंक्रीज हो रहे हैं, एसेट्स इंक्रीज हो रहे हैं तो डेबिट, और एसेट्स डिक्रीज हो रहे हैं तो क्रेडिट। कितने से डिक्रीज हो रहा है आपका रिसीवेबल्स? $520, तो ये आपका रिसीवेबल क्या होगा? क्रेडिट में आएगा ना। नाउ तो इसीलिए बैड डेट एक्सपेंस टू अकाउंट रिसीवेबल। तो इसमें क्या हो रहा है, कोई अलेवेंस मेंटेन नहीं किया जा रहा है, कुछ भी नहीं है, डायरेक्टली हम बैड डेट्स बता रहे हैं और रिसीवेबल्स में से निकाल दे रहे हैं। वही वैसी ट्रीटमेंट होती है ना, बैलेंस शीट में तो रिसीवेबल्स में से निकलता है और पीएनएल में बैड डेट्स के तौर पे दिखाया जाता है, करेक्ट है? चलिए आगे। सो नोटिस दैट, सो हियर इट इज, इट दिस गोज इनटू पीएनएल एंड दिस इज नथिंग बट डिडक्शन फ्रॉम योर रिसीवेबल्स। सो नोट दैट दी स्पेसिफिक कस्टमर इज नोटेड इन द ट्रांजैक्शन। यहां पर एक स्पेसिफिक कस्टमर दिख रहा है, सो वी कैन मेक द प्रॉपर एंट्री इन द कस्टमर्स अकाउंट रिसीवेबल्स सब्सिडरी लेजर। देखते हैं आगे क्या हो रहा है। सो डायरेक्ट राइट ऑफ मेथड रिकवरिंग अ बैड डेट। सपोज अगर आपको, ये हम बाद में देखेंगे लेजर में कैसे होता है, पहले आप समझ लो कि अगर आपको एक बैड डेट हुआ, बैड डेट आपका कब हुआ? January 23rd को हुआ, और अब ये पैसा आपका रिकवर हो रहा है, तो पहले आपका जो बैड डेट था वो $520 का था, सही है? हाँ सर। So on March 11, Jay Kent was able to make full payment to Techcom for amount previously written off. तो पहले हमारा जो bad debts का जो entry था, वो हमारा entry क्या था? Bad debts to receivables. तो अगर bad debt होता है आपको, तो journal entry होता है bad debts account debit. This goes to P&L to receivables. अकाउंट रिसीवेबल्स, ठीक है ना, ये बैलेंस शीट में डिडक्ट हो जाता है, ठीक है? तो अब ये जो है ये बैड डेट का एंट्री है, बैड डेट एक्सपेंस। अब अगर आपका बैड डेट्स रिकवर्ड हो जाता है तो ये रिवर्स हो जाएगी एंट्री, है ना? हाँ सर। तो आपका हो जाएगा अकाउंट रिसीवेबल अकाउंट डेबिट टू बैड डेट एक्सपेंस, बैड डेट्स रिकवर्ड बोल सकते हो आप, ठीक है? तो ये क्या हुआ, आपने तब बैड डेट्स बताया, अब वो रिकवर हो जा रहा है। तो ऐसी है, प्रोविजन मेंटेन करोगे तो एक्सपेंस भी बता दोगे और बाद में कब रिकवर होगा तो उसका क्लियर ट्रीटमेंट भी आप कर सकते हो, है ना, उसको रिवर्स कर सकते हो ट्रीटमेंट। सो रिकवर हो गया है एंड ये जो है अकाउंट रिसीवेबल टू बैड डेट्स और आपके हाथ में पैसा भी आ गया है, तो कैश टू रिसीवेबल्स, ठीक है? डेबिट व्हाट कम्स इन कैश क्रेडिट द गिवर रिसीवेबल्स, फाइन। सर अकाउंट्स रिसीवेबल या कैश वाली एंट्री दोनों का मतलब एक ही तो मतलब? अच्छा ओके ओके। नहीं, डेबिट में रिसीवेबल नहीं है, क्रेडिट में है तो गिवर हो जाता ना, वो हमको पैसे दे रहा है। वी रिसीव द मनी इन फॉर्म ऑफ कैश, ठीक है। अब ये देखिए मैचिंग वर्सेस मटेरियलिटी। अब यहां पर जो हम लोग अभी ऑलरेडी जो पूरा का पूरा हमारा होमवर्क कर चुके हैं, किसके लिए? डायरेक्ट मेथड के लिए कर लिए ना, वही हाँ चीज अब आपको बता रहा है कि मैचिंग कॉन्सेप्ट को वो काउंटर करता है, यानी उसको वो नेगेट करता है, उससे वो लाइक एग्री नहीं करता। तो मैचिंग, द मैचिंग एक्सपेंस रिकग्निशन प्रिंसिपल रिक्वायर्स एक्सपेंस टू बी रिपोर्टेड इन द सेम अकाउंटिंग पीरियड एज द सेल्स दे हेल्प्ड प्रोड्यूस, यानी जब आपका सेल्स हुआ तो रिकग्नाइज भी उसका तभी, उसका एक्सपेंस भी आप तभी उसी पीरियड में दिखा दो। यानी मैंने सेल्स किया जनवरी के महीने में और जनवरी के महीने में मैंने टाइम दिया बंदे को, कस्टमर को, कि आप मुझे आप इतने दिन में पेमेंट कर दो, फिर 5 days का ग्रेस पीरियड दिया, फिर और भी 5 दिन का दिया, नहीं दे रहा है, समझ जाना कि बैड डेट है, खत्म, बैड। हाँ सर। उसको रिकॉग्नाइज कर देना चाहिए, उसको अगले महीने में, उसके अगले महीने में, अगले क्वार्टर में, अगले साल में करेंगे तो वो गलत हो जाएगा, है ना? जब हम उसके लिए, इसीलिए हम ये मेथड को फॉलो नहीं करते, हम अलाउंस फॉर रिसीवेबल्स मेथड को फॉलो करते हैं, उसमें हम आगे जाएंगे, अभी उसमें हम जाने वाले हैं, ठीक है? नाउ मटेरियलिटी स्टेट्स दैट एन अमाउंट कैन बी इग्नोर्ड इफ इट्स इफेक्ट ऑन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स इज अनइम्पॉर्टेंट टू यूजर्स बिजनेस डिसीजंस। मटेरियलिटी मतलब आपके लिए मेटेरियल है या इमेटेरियल है। अगर जैसे अभी हम लोगों ने देखा ना 5% वाला, अगर 5% से कम होगा तो इमेटेरियल है, तो उसको छोड़ दो, क्योंकि वो आपके बिजनेस डिसीजन को कोई तरीके से इम्पैक्ट या इफेक्ट नहीं करने वाला है। छोटे मोटे
अब मैंने किसी को 10-20 रुपए का, मतलब मेरे मेरे पास वो कुछ 10-20 रुपए का, 50-100 रुपए का कुछ लेके चले गया स्टेशनरी, तो क्या मैं उसके लिए परेशान होते बैठ सकता हूँ नहीं, क्या? छोड़ देना चाहिए. सो द डायरेक्ट राइट ऑफ मेथड यूजुअली डज नॉट बेस्ट मैच सेल्स एंड एक्सपेंसेस. हाँ सो लेट्स मूव फॉरवर्ड. ये क्वेश्चन आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, एक 2 मिनट्स में पानी पी के आप. हाँ सर, सर इसका तो पहले वाला का होगा कि बैड डेट्स अकाउंट रिटायर्ड टू अकाउंट्स रिसीवेबल, ये है जेड कंपनी। हाँ, और रिकवरी का है नेक्स्ट वाला, हाँ रिसीवेबल्स टू बैड डेट्स और उसके पास कैश टू रिसीवेबल्स, फिनिश्ड. हाँ नाउ व्हाट आर वी डूइंग नेक्स्ट? अभी हम सर जब एक डायरेक्ट डाउट। मेथड, हेलो. हाँ सर एक्चुअली एक छोटा सा डाउट है हाँ, पूछो. सर, जैसे आपने बताया कि दो मेथड्स है, वो एक तो डायरेक्ट मेथड और ये अलाउंस मेथड, जब हाँ सर यूएस में आप डायरेक्ट मेथड को फॉलो ही नहीं कर रही हैं, तो फिर मतलब क्यों इसमें नहीं इन्वॉल्व नहीं है? प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड. मैं नहीं बोला कि यूएस में नहीं कर रहे. यूएस में टैक्सेशन, टैक्स रिटर्न्स फाइल करेंगे तो कर सकते हैं आप. रिसीट्स एंड पेमेंट्स बेसिस पे आप उसको यूज कर सकते हो, ठीक है ना? अच्छा और अगर आप हाँ रिपोर्ट्स बना रहे हो तो आप गैप के हिसाब से यही मेथड यूज करना है आपको. ओके वो यूएस गैप के हिसाब से नहीं करना है यूज आपको. मैं पॉइंट लिख देता हूँ यहाँ पर, समझना है आपको. यूएस गैप के हिसाब से यूज नहीं करना है, लेकिन टैक्स अथॉरिटीज के हिसाब से आप यूज कर सकते हो जब रिटर्न फाइलिंग करोगे तो. क्योंकि टैक्स आप ओके जो है वो रिसीट्स एंड पेमेंट बेसिस पे बनाते हो, है ना? अक्रूअल बेसिस पे हाँ बनाते. हाँ सो डायरेक्ट मेथड नॉट एक्सेप्टेड एज पर यूएस गैप, बट इंटरनल रेवेन्यू सर्विसेज या जो भी होगा टैक्स अथॉरिटीज के हिसाब से यू कैन डू इट, ओके ठीक है एक्सेप्ट दिस. एज फार एज आई नो ऐसा ही यहां पर दिया हुआ. ये सब कुछ नहीं है, बस खाली इनके रूल्स याद करने हैं, बाकी सब सिस्टम एक ही है. हाँ सर हाँ ठीक है, टैक्स पर्पसेस के लिए आप इसको यूज कर सकते हो. ओके यू कैन यूज इट फॉर टैक्स पर्पसेस, ठीक है? ओ माय गॉड, वी हैव ऑलरेडी फिनिश 1 आवर सेशन और उसमें अभी हम लोग को फिनिश करना है. अभी भी रिसर्च अच्छा हो गया आज सब्जेक्ट पे. नाउ सो वैल्यूइंग अकाउंट रिसीवेबल अलाउंस मेथड. तो पहले हम अलाउंस मेथड के बारे में थोड़ा सा डिटेल ले लें, फिर हम हाँ इसके इसके पर्टिकुलर स्लाइड्स को चेक कर लेते हैं, ठीक है? लेट्स सी दिस एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ अलाउंस मेथड इंट्रोडक्शन. व्हेन क्रेडिट सेल्स आर मेड द कस्टमर ओज यू मनी अगेंस्ट द सेल ऑफ गुड्स यू मेड ऑफ कोर्स और सर्विसेज यू रेंडर्ड. द कंपनी देन हैज टू राइट ऑफ सम इनवॉइसेस दैट आर अनकलेक्टेबल एट सम पॉइंट इन फ्यूचर. समझ में आ जाता है ना कि हम एक क्रेडिट सेल कर रहे हैं तो फ्रॉड हो सकता है, पैसा डूब सकता है, तो हमें समझ में आता है कि कुछ ना कुछ तो पैसा डूब ही जाएगा. कुछ लोग ऐसा कर सकते हैं. An invoice or account receivable that can't be recovered at all, even after several attempts, is referred to as bad debt. सबको पता है. A doubtful debt is invoice that is not bad debt, but is expected to be uncollectible at some point in future. तो doubtful debts को हम बोलेंगे uncollectible accounts, ठीक है ना? मतलब वो समझ में आता है कि वो doubtful है, वो आएंगे कि नहीं आएंगे, doubtful है उसमें.
So there are two methods used to record bad debt expense of an entity. So direct method we have already seen. Okay. Provision or allowance method. So provision ही है हम इंडिया में जो provision for doubtful debts बोलते थे ना, provision maintain करना है, provision maintain करना है. Provision क्यों maintain करते हैं, क्यों बनाते हैं? आप एक tax का provision बनाते हो, साल का एक 20,000 का provision. आप उसको इसीलिए बनाते हो क्योंकि किसी भी तरीके से आप tax pay करने में fail ना हो. यानी आपको tax पक्का pay करना मालूम है, आपको profits होगा तो tax pay करना पड़ेगा. तो पहले से provision बना के रख लेते हो तो वो liability आपकी, मतलब वो आपका tax जो है आप pay कर दोगे, आप पहले से provision बना के रखोगे तो. Am I right? तो इसीलिए, क्योंकि एक चीज हमें पता है, फिक्स है कि ऐसा होने वाला है, तो उसका हम एक प्रोविजन बना के रखते हैं ताकि हम टाइम आने पर वो चीज को उस तरीके से फुलफिल कर सके. नाउ सो द फर्स्ट मेथड इज जनरली यूज्ड फॉर टैक्सेशन पर्पस. आई थिंक यू गॉट द थिंग राइट नाउ. एंड इन दिस मेथड रिकॉर्ड द बैड डेट एक्सपेंस एट द टाइम व्हेन इट इज व्हेन इट एक्चुअली अराइजेस. जब होता है इन दिस मेथड वी रिकॉर्ड, जैसे जनवरी में जब मुझे प्रूडेंट यानी मुझे एस्टिमेट हो गया, मुझे लग रहा है नहीं आएगा तब नहीं कर रहा हूं रिकॉर्ड. जिस दिन सही में मालूम, जिस दिन सही में कंफर्मेशन हो रहा है तब रिकॉर्ड कर रहा हूं, वो गलत है ना. दिसंबर के अंदर में जब मैंने उसको टाइम दिया तब वो टाइम के हिसाब से पेमेंट नहीं किया तभी मुझे समझ जाना चाहिए कि नहीं आएगा. लेकिन मैं उम्मीद में हूं आएगा आएगा, आई एम एक्सपेक्टिंग दैट पर्सन टू पे मी. एंड इन जनवरी सम हाउ ही गिव्स मी ए क्लियर कंफर्मेशन या वो मुझे एक मैसेज डालता है, डोंट कॉल मी अगेन एंड अगेन, आई एम नॉट गोइंग टू पे यू. तब मैं बैड डेट्स बताऊंगा तो गलत हो जाएगा. सो दैट्स द रीजन व्हाई दिस इज नॉट प्रेफरेबल बाय द गैप एंड अदर अकाउंटिंग बॉडीज. सो अलाउंस मेथड इज व्हाट दे फॉलो. नाउ व्हाट इज दिस अलाउंस मेथड? देयर आर टू मेथड्स ऑफ डीलिंग विद बैड डेट एक्सपेंस एंड अलाउंस मेथड इज वन ऑफ देम. इन दिस मेथड एन एस्टिमेट इज कैलकुलेटेड. यानी आप पहले एक एस्टिमेट रख लेते हो कि मैं एक साल में 10 लाख का सामान बेचता हूँ, आई ऑलवेज सेल 10 लाख. तो इसके हिसाब से आपको एक एक्सपीरियंस हो जाता है कि आपको एक साल में कितना आपका पैसा डूबेगा. हर बिजनेसमैन को ये चीज मालूम होती है. मैं भी एकेडमी में क्लासेस लेता हूँ, हर साल एक 40-50 हज़ार रुपये मेरा भी डूबता है, ठीक है ना. अब वो कैसा होता है, कुछ आते हैं हम अभी इतना देंगे फिर तब इतना देंगे, ऐसे 99% स्टूडेंट्स मेरे को पैसा पूरा दे देते हैं. अच्छे स्टूडेंट्स जो भी हैं सब दे देते हैं, देयर इज नो प्रॉब्लम. 1% मैं ये नहीं बोलूंगा कि वो मुझे पैसा दे नहीं दे रहे हैं तो वो बुरे हैं. मेरे को मेरे स्टूडेंट्स अगर पैसे नहीं भी दे 1% तो भी गॉड ब्लेस देम, बिकॉज कुछ ना कुछ रीजंस ऐसा होगा जिसके वजह से वो पे नहीं कर पाए होंगे. कुछ फाइनेंशियल इश्यूज होगा, कुछ फाइनेंशियल डिफिकल्टी होगा, या कोई भी रीजन हो सकता है, ठीक है ना. बट दे आर माई चिल्ड्रन एंड दे आर माई स्टूडेंट्स, सो आई कैन इन माई लाइफ नेवर एवर थिंक एनीथिंग लाइक एडवर्स टू देम. मैं हमेशा उनको गॉड से ब्लेसिंग्स मिले और मेरे ब्लेसिंग्स हमेशा बच्चों के साथ रहे, वही मेरा रहेगा मोटिव. बिकॉज आई एम डूइंग आई एम हियर फॉर बिल्डिंग द फ्यूचर ऑफ माई स्टूडेंट्स. वो मनी तो ठीक है, आई एम गेटिंग फॉर माई सर्विसेज. माई जॉब इज नॉट अ प्रॉफिटेबल बिजनेस ना, इट इज फॉर गुड नोबल कॉज, फॉर गुड थिंग्स, ठीक है ना. डेफिनेटली चैरिटी भी नहीं है और वैसा भी नहीं है, बट सर्विसेज के लिए चार्जेस तो मिलना ही चाहिए क्योंकि मेरा भी सर्वाइवल इंपॉर्टेंट है. सो बट तो कोई ना कोई रीजन से कोई पैसा नहीं दे पाता है, कोई बीच में ड्रॉप कर देता है. कई बार हमें भी पैसे आ जाते हैं स्टूडेंट से एडवांस में और वो बीच में भी छोड़ के चले जाता है, तो कई बार वैसे भी उसको भी नुकसान हो जाता है. हम जो भी हम इतना सोचते हैं कि जो बन पड़ा उतना देंगे, मैक्सिमम तो ऐसा होता नहीं है. तो ये मतलब ये चलता रहता है, तो हमें भी पता है कि इतना नहीं आएगा. तो वैसे बड़े बड़े हर कोई बिजनेस को पता होता है, एक एस्टिमेशन उसको मालूम होता है एक्सपीरियंस से, उसके पास्ट एक्सपीरियंस से, कि उसको कितना पैसा नहीं आएगा. तो वो अपना सपोज 10% इसमें बना के रखता है, 1 लाख मेरा मैंने अपना एक प्रोविजन बना लिया. और अलाउंस यानी इतना पैसा मुझे इस साल में डूब सकता है, ठीक है ना, एक एस्टिमेट बना लिया. तो फिर क्या है, कोई टेंशन ही नहीं है. जब कभी भी एक डेट आता है, द डेट विच आई हैव गिवन टू माई कस्टमर टू मेक द पेमेंट एंड दे डोंट मेक, I immediately recognize that as a bad debt expense. Finished. क्योंकि एक लाख तक तो मैं रेडी हूं ना. एक लाख तक तो मैं रेडी हूं, तो मुझे डर किस बात का. अब मतलब कई बार ज्यादा हो जाता है बैड डेट्स, कई बार कम, वो एक बात अलग होती है. कम होता है एस्टिमेशन से नीचे भी हो सकता है, ये तो एक एस्टिमेट है, ये कंफर्मेशन नहीं है. कई बार हो सकता है कि 30,000 में भी मेरा बैड डेट्स मतलब फिनिश हो जाए, कई बार 1.5 लाख भी हो सकता है, तो वो डिफर करता है ना.
So there are two methods of dealing with the bad debt expense, and the allowance method is one of them. In this method, an estimate is calculated, which is reliably measured through the net sales or account receivable, forecasting the number of uncollectible invoices. यानी एक forecast बना लेते हैं हम लोग कि इतना नहीं आएगा. This estimate is referred to as the provision for doubtful debt. यही है provision. And now you must be wondering what is meant by provision. It is defined as a cash outflow of a certain amount of time. मतलब uncertain time. मतलब future में आपको कुछ एक आपका अनसर्टेन अमाउंट है, यानी मेरे को टैक्स कितना पे करना है वो मेरे प्रॉफिट के बाद ही डिपेंड करता है, बट मुझे फिक्स परसेंटेज तो पता है. एक अनसर्टेन अमाउंट मुझे एक टाइम में पे करना है और उसके लिए मेरे पास पैसा इंटैक्ट रखना है, वही एक प्रोविजन है. ठीक है भाई, प्रोविजन क्या होता है? घर में हम राशन ला के रखते हैं तो थोड़ी ना नाप तोल के लेके आएंगे कि भाई मैं दिन में दो रोटी खाता हूँ और कोई दो रोटी खाता है तो इतना ही इतना ही. नहीं, हम ला के रखते हैं एक 20 किलो आटा, एक 20 किलो चावल, राइस एंड ऑल. व्हाई वी ब्रिंग दैट मच. घर में क्वेश्चन हो सकता है कि तुम एक 500 रुपए एक्स्ट्रा क्यों खर्च किए, इतना ही लेके आते. ऐसा नहीं होता है, कभी कोई मेहमान भी आ जाता है, कहीं मेहमान नहीं आने पर 4 दिन एक्स्ट्रा भी चल सकता है. आई एम राइट? तो इसीलिए एक एस्टिमेशन रखा जाता है कि इतना लाके अगर हर महीने रख लें. इसीलिए हमारे घर में बोलते हैं ना कि नहीं बेटा, आप कभी भी एक 20 किलो आटा, एक 25 केजी राइस कभी भी इतना रखो. तो क्या है, कभी भी ज्यादा कम होगा तो भी हम एडजस्ट कर सकते हैं. वैसे ही बिजनेस में भी एक प्रोविजन बना के रखने से कम ज्यादा भी होगा तो प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपके पास एक इंटैक्ट, आपके पास रिसोर्सेस रेडी रहेंगे, है ना? हाँ सर. मॉनिटरी रिसोर्सेस बोलो या कुछ भी बोलो. नाउ एडवांटेजेस ऑफ अलाउंस मेथड. इन दिस मेथड इंस्टेड ऑफ क्रेडिटिंग द अकाउंट रिसीवेबल, हम अभी इससे पहले क्या कर रहे थे, बैड डेट एक्सपेंस टू रिसीवेबल्स कर रहे थे, है ना? हम रिसीवेबल्स नहीं कर रहे हैं. अब हम यहाँ पर लिखते हैं बैड डेट्स टू प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स, या प्रोविजन नहीं लिख के आप हमारे यूएस गैप के पर्सपेक्टिव से क्या लिख सकते हो, अलाउंस फॉर बैड डेट्स. तो ये आपका डेबिट ऑल एक्सपेंसेस है, ये एक्सपेंस हो गया, ये पी एंड एल का है, ठीक है? और ये आपका कॉन्ट्रा एसेट अकाउंट है. क्या है ये? कॉन्ट्रा एसेट अकाउंट. ये आपके एसेट्स को कम करता जाएगा. फाइन. हाँ. एक सेकेंड. दैट्स इट. तो अभी आपको याद होगा डिप्रिसिएशन में हम डिप्रिसिएशन टू एक्यूमुलेटेड लिखते थे, तो ये डिप्रिसिएशन का एक्सपेंस पीएनएल में दिखा देते थे और एक्यूमुलेटेड डायरेक्टली निकाल के हमारे एसेट का कैरिंग अमाउंट निकाल लेते थे. वैसे अलाउंस निकाल देंगे तो हमारा नेट रियलाइजेबल वैल्यू आ जाएगा. गॉट इट? ये हमारा चले जाएगा पीएनएल में एज एन एक्सपेंस, और ये हमारा ग्रॉस रिसीवेबल्स में से निकल जाएगा अलाउंस, तो हमारा नेट रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ रिसीवेबल्स आ जाएगा. Which we already discussed. तो अब हम आगे जाते हैं. So the provision for doubtful debt balance is then shown on the balance sheet, reducing the account receivable, which I mentioned right now. This way, account receivable is reduced without having to credit the account receivable, since specific uncollectible invoices are unknown to us in the present. मतलब हम क्या कर रहे हैं, उधर क्या कर रहे थे, बैड डेट्स जितना निकाल, जितना बैड डेट एक्सपेंस रिकॉग्नाइज कर रहे थे उतना ही रिसीवेबल से काट रहे थे. एम आई राइट? हां सर. हम डायरेक्ट मेथड में क्या कर रहे थे, 500 का बैड डेट हुआ तो बैड डेट का एक्सपेंस दिखा रहे थे ऑन स्पॉट, और रिसीवेबल्स में से भी उतना ही हम ऑन स्पॉट डिडक्ट कर रहे थे. इसमें ऐसा नहीं है, इसीलिए हम इसमें डायरेक्टली रिसीवेबल्स नहीं लिखते. हम इसमें क्या करते हैं, एस्टिमेट बना के जो भी उसको बैड डेट्स हमारा होगा उसको हम क्या करेंगे, इसमें क्रेडिट करते जाएंगे. यानी इस अकाउंट में वो बैड डेट्स का एक्सपेंडिचर जो भी होगा उसको हम दिखाते जाएंगे. गॉट इट? हाँ सर. नाउ दिस वे अकाउंट्स रिसीवेबल इज रिड्यूस्ड विदाउट हैविंग अ क्रेडिट अकाउंट, विदाउट हैविंग टू क्रेडिट. अब इसमें क्या होता है, हम अपने अकाउंट रिसीवेबल को क्रेडिट नहीं करेंगे, सिंस द स्पेसिफिक अनकलेक्टेबल इनवॉइसेस आर अननोन टू अस इन द प्रेजेंट. सेकेंडली इट पोर्ट्रेस the true and fair view of the financial statements. Unlike the direct write-off method, the allowance method allows us to follow the matching principle as well as the conservatism principle. यानी conservatism क्या बोलता है, जब आपको लगता है कि ये पैसा, मतलब जब ही आपको जिस डेट को उसने पैसा नहीं दिया,
तभी समझ में आ जाता है कि ये बंदा एक ऐसा इंसान है जो अपने कमिटमेंट से कमिटमेंट को नहीं, अपने कमिटमेंट को फॉलो नहीं कर रहा है, ठीक है ना, अपना जो कमिटमेंट है उस कमिटमेंट को ये तोड़ रहा है, एंड उसके बाद हो सकता है कि वो भूल गया होगा, हम उसको एक कॉल करते हैं तो कॉल पे भी वो सही नहीं है, और फिर उसको एक हफ्ते के बाद भी कॉल करते हैं तो भी उसका रिस्पॉन्स नहीं आता है, तो समझ में आ जाना चाहिए कि पैसा डूब गया, तभी रिकॉग्नाइज कर लो। नाउ वी रिपोर्ट अ बैड डेट एक्सपेंस ईच ईयर बाय कैलकुलेटिंग एन एस्टिमेट। अब कैसा होता है देखो, आप हम एक एस्टिमेट बनाते हैं, ठीक है ना, वी रिपोर्ट अ बैड डेट एक्सपेंस ईच ईयर बाय कैलकुलेटिंग एन एस्टिमेट एज अ परसेंटेज ऑफ नेट सेल्स और अकाउंट रिसीवेबल। अब ये कैसे होता है इसके लिए भी मेथड है, हम इसको अपने इसके बाद के सेशन में देखेंगे, ठीक है ना, यानी इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको अकाउंट रिसीवेबल कैलकुलेट करना है एज ए परसेंटेज ऑफ सेल्स और एज ए परसेंटेज ऑफ अकाउंट रिसीवेबल, और उसको हम एजिंग मेथड भी बोलते हैं, ठीक है। सो हमें अलावेंस फॉर बैड डेट्स बनाना है ना, अलावेंस फॉर बैड डेट्स कैलकुलेट करने के दो मेथड्स हैं, ये हम देखेंगे आगे। सो वी रिपोर्ट अ बैड डेट एक्सपेंस ईच ईयर बाय कैलकुलेटिंग एन एस्टिमेट। वो एस्टिमेट कैसे होता है, या तो आप अपने सेल्स पे निकालते हो या आप अपने रिसीवेबल्स पे निकालते हो, यानी आप अपना सेल्स का हिस्ट्री देखते हो, या आप ऐसा देखते हो कि हमेशा आपको रिसीवेबल्स कैसे आते रहते हैं और उसमें कितना पैसा आपका डूबता गया है, उसके एस्टिमेट के हिसाब से आप अपना खर्चा अपना प्रोविजन बनाते हो, या अलावेंस फॉर रिसीवेबल्स जो भी होता है वो बनाते हो, या अपना बैड डेट एक्सपेंस जो भी है कैलकुलेट करते हो और उसे रिकॉग्नाइज करते हो। दिस वे द एक्सपेंस रिलेट्स टू सेल्स मेड ड्यूरिंग द ईयर इवन दो द एक्चुअल लॉस ऑकर्स एट अ लेटर टाइम इन द फ्यूचर। अगर आपका एक्चुअल लॉस यानी बैड डेट्स वाकई में जो है वो फ्यूचर में भी हो गया हो तो क्या आप अभी उसको रिकॉग्नाइज कर दोगे, ठीक है ना, क्योंकि आपने एस्टिमेट कर लिया कि इतना मुझे डूबना ही है। सो द मैचिंग प्रिंसिपल स्टेट्स दैट एवरी एक्सपेंस बुक्ड शैल बी मैच्ड विद द रेवेन्यू जनरेटेड दैट ईयर। यू शुड नॉट कैरी फॉरवर्ड और यू शुड नॉट वेट फॉर द टाइम और पीरियड व्हेन इट विल रियली हैपन एंड गो टू द नेक्स्ट ईयर एंड शो इट देयर एंड अंडरस्टेट द लाइक दैट ईयर्स प्रॉफिट एंड ओवरस्टेट दिस ईयर्स प्रॉफिट, दैट इज नॉट करेक्ट ट्रीटमेंट। Similarly, the prudence concept or conservatism principle states that any probable expense shall be immediately booked. Probable मतलब future में मेरा डूबेगा, तब तक wait नहीं करना है, future में डूबेगा लग रहा है ना, अभी immediately उसको book कर लो या recognize कर लो, finished. Future में होगा होगा भाई, वो हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, वो छोड़ो, आज नहीं आज आपको पैसा नहीं आया ना, खत्म, समझ लो कि डूब गया। So the allowance method lets us book doubtful debts as bad debt expense एवरी ईयर। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके जो भी डाउटफुल डेट्स आपको लगते हैं फ्यूचर में होने वाले हैं उसको आप आज ही बैड डेट्स की तरह रिकॉग्नाइज कर ले रहे हो, ठीक है, फिनिश्ड। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो इससे हमारा अंडरस्टेटमेंट ओवरस्टेटमेंट का कॉन्सेप्ट खत्म हो जाता है, क्योंकि अब अंडरस्टेटमेंट ओवरस्टेटमेंट होगा नहीं, अब जो भी होगा वो क्लियर होगा, लेकिन कुछ डिसएडवांटेज भी है। फर्स्टली दिस मेथड ऑफ बैड डेट एक्सपेंस रिक्वायर्स मोर वर्क, क्योंकि आपको एस्टिमेट वेस्टिमेट निकालना पड़ेगा। Estimate shall be calculated at the end of each year in order to bring down account receivable to its net realizable value. Secondly, an extra ledger, एक extra ledger आपको इसमें लगेगा, ठीक है, छोड़ दो, वो उतना कुछ बड़ी बात नहीं होती है। कितना time हो गया? ठीक है। अब हमारे allowance method के ऊपर। So at the end of each period, estimate टोटल बैड डेट्स एक्सपेक्टेड टू बी रियलाइज फ्रॉम द पीरियड सेल्स। आपको एस्टिमेट निकालना है ना? आप हर साल क्या करते हो? एट द एंड ऑफ ईच पीरियड एस्टिमेट टोटल बैड डेट्स एक्सपेक्टेड टू बी रियलाइज फ्रॉम दैट पीरियड सेल्स, यानी उस पीरियड के जो भी सेल्स आपके हो रहे हैं उससे आप एस्टिमेट करते हो और अपना बैड डेट एक्सपेंस कैलकुलेट करते हो। टू एडवांटेजेस ऑफ एलेवेंस मेथड हमने देख लिया है कि इट रिकॉर्ड्स एस्टिमेटेड बैड डेट्स एक्सपेंस इन द पीरियड व्हेन द रिलेटेड सेल्स आर रिकॉर्डेड and it reports account receivable in the balance sheet at the estimated amount of cash to be collected. Now, ab example se samajh lete hain. Techcom has credit sales of 3 lakhs during this year, during its first year. So, Techcom jo hai, usko ek credit sales hua hai is saal mein, jo bhi uska first year of operations hai. And the credit sales is of $3 lakh. Theek hai na? Now, at the end of the first year, $20,000 of credit sales remained uncollected. यानी इतना पैसा उसका नहीं आएगा, मतलब अनकलेक्टेड है, अनकलेक्टेड मतलब ये उसके रिसीवेबल्स है कि नहीं है। देखिए
टेकॉम को, टेकॉम ने $300,000 का क्रेडिट सेल्स किया है फर्स्ट ईयर में. एट द एंड ऑफ फर्स्ट ईयर यानी पूरा साल खत्म हो चुका है और अब उसे दिख रहा है कि $20,000 का उसका क्रेडिट सेल्स अभी भी उसको कलेक्ट नहीं हुआ, यानी ये उसके रिसीवेबल्स हुए कि नहीं हुए. और बेस्ड ऑन द एक्सपीरियंस ऑफ सिमिलर बिजनेसेस, ऐसे टाइप का बिजनेसेस को उसने देखा है, समझा है और उसका एक एक्सपीरियंस है, उसे ये लगता है कि उसको $1,500 का रिसीवेबल्स अनकलेक्टेबल होगा यानी नहीं आएगा. तो ये मैं बोल सकता हूँ बैड डेट्स. यस, सो बैड डेट एक्सपेंस टू अलाउंस फॉर बैड डेट्स. ठीक है, अब हम लोगों ने अलाउंस की बात की है तो अलाउंस आ गया. तो आपका ये अकाउंट रिसीवेबल हो गया, ये अलाउंस फॉर डाउटफुल अकाउंट्स हो गया. ठीक है, आपका रिसीवेबल्स कितना है? इट शोज डेबिट बैलेंस, इट ऑलवेज शोज डेबिट बैलेंस और नॉट. यस, तो टू बैलेंस ब्रॉट डाउन कभी भी यही आता है ना, am I right? It always shows what? Credit balance. It's a contra asset account, contra receivable account. So, by balance brought on 1500. मैं करके दिखाऊं कि ऐसे ठीक है, समझ में आ रहा है? हेलो, हाँ सर समझ आ गया. ओके, नेक्स्ट पॉइंट. अब नेक्स्ट हम बैलेंस शीट में इसको कैसा प्रेजेंट करना है देख रहे हैं. टेकॉम हैज क्रेडिट सेल्स ऑफ 3 lakhs. अब ये सब तो आपको क्वेश्चन पता है. तो आपका रिसीवेबल्स कितना है? $20,000. उसमें से आप अलेवेंस, जो भी आपने एक अलेवेंस क्रिएट करके रखा है, निकाल दिया. आपका जो भी रिसीवेबल है आपका ये है, ठीक है ना? यानी ये आप समझ रहे हो कि इतना ही आएगा आपका पैसा, ये तो आपका पैसा डूब गया, ये नहीं आएगा. आ गया तो रिकवर हो गया तो बहुत अच्छी बात है, किस्मत है. नहीं आएगा बोल के आपने पहले ही समझ लिया है, क्योंकि आपको समझ में आ गया है कि ये डूबने वाले पैसे हैं, प्रोबेबल पैसे हैं. ये प्रोबेबल है कि ये डूब जाएंगे. प्रोबेबल है मतलब आज ही रिकॉग्नाइज करना है हमें, वेट नहीं करना है फ्यूचर के लिए. Am I right? Yes, sir. That's it. और आपका करंट एसेट्स इतना हो गया, ये आपका नेट रियलाइजेबल वैल्यू. ग्रॉस में से आपने ये निकाला, नेट आ गया. अब एक राइटिंग ऑफ बैड डेट. समझ लो कि टेकॉम हैज डिटरमाइंड दैट जे केंट 520 इज अनकलेक्टेबल. अब हम अलाउंस फॉर रिसीवेबल्स जो मेथड होता है उसको हम लोग अभी मतलब कर रहे हैं, है ना? अलाउंस फॉर बैड डेट्स, अलाउंस फॉर बैड डेट्स जो मेथड होता है, हम अलाउंस फॉर रिसीवेबल्स मेथड के हिसाब से बैड डेट होता है तो कैसा रिकॉर्ड करना है वो चेक कर रहे हैं. डायरेक्ट राइट ऑफ मेथड हमने देख चुका है ना. सो टेकॉम का ये लगता है कि उसको इतना पैसा अनकलेक्टेबल है, आएगा ही नहीं. तो इसको हम क्या कर सकते हैं? राइट ऑफ कर सकते हैं बैड डेट्स की तरह. तो अलाउंस फॉर डाउटफुल डेट्स अकाउंट्स, यानी आप जो भी एक्सपेंडिचर है, अब इससे पहले हमने क्या देखा था, बैड डेट्स को आपने अलाउंस में ट्रांसफर किया. आपका बैड डेट्स कितना था? इतना. ये तो आपका प्रोविजन बना है ना आपने, आपका पूरा का पूरा प्रोविजन कितना है? 1500. और यही आपने सोच लिया ना आपका बैड डेट्स इतना हो सकता है साल में, है ना? यही आपका बैड डेट है ना? हाँ सर. हाँ, लेकिन जरूरी नहीं है कि आप, ये तो आपका एक एस्टिमेशन है, ये आपका कंफर्मेशन है कि एस्टिमेशन है? अब इसमें आप देखोगे कि कितने लोग कंफर्म वे में नहीं दे रहे हैं आपको पैसा. तो कंफर्म अभी एक निकल गया कि जे केंट आपको इतना पैसा नहीं देगा. तो अब क्या करेंगे आप? जो भी आपका अलाउंस फॉर रिसीवेबल्स जो आपने क्रेडिट किया था ना उस समय में, तो अब क्या करेंगे, जो भी आपका बैड डेट्स होगा वो आप इसमें दिखा देंगे, डेबिट कर देंगे अलाउंस फॉर रिसीवेबल्स में. ठीक है, अलाउंस फॉर डाउटफुल अकाउंट्स टू अकाउंट रिसीवेबल, यानी आपका अकाउंट रिसीवेबल इतने से कम हो गया और आपका अलाउंस फॉर डाउटफुल डेट्स जो भी है वो भी इतने से कम हो गया. कैसे कम हो गया? आपने जो पैसा प्रोविजन में डाला था, 1500 डाला था प्रोविजन में, इतना. तो जब आप जमा करोगे, यानी आपका बैड डेट जो भी होगा आप उसमें कलेक्ट कर रहे हो ना, किसमें कलेक्ट कर रहे हो? अलाउंस फॉर डाउटफुल डेट्स में कलेक्ट कर रहे हो. तो अब आप क्या कर रहे हो, इसमें जो भी है इसमें पैसा जा नहीं रहा. अब क्या हो रहा है, इसमें से कुछ पैसा आप डाउटफुल डेट्स के नाम पर, यानी बैड डेट्स के नाम पर, इसमें से डिडक्ट कर दोगे, क्योंकि उसका आपने प्रोविजन बना रखा है. तो ये क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा. और आपका रिसीवेबल्स जो डेबिट होता था, क्यों डेबिट होता था? आपको पैसा आने का था, अब उसमें से पैसा, उसमें पैसा नहीं आएगा, उसका अमाउंट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा. तो वो क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा. एम आई राइट? देखो ध्यान से समझो. देखो कभी भी एक बात का याद रखो, एसेट्स इंक्रीज होना डेबिट बैलेंस है, ठीक है ना?
ये आपका जो पैसा है मुझे 10,000 रुपए आने का है बाहर मार्केट से, मेरा रिसीवेबल्स बढ़ गया, माय रिसीवेबल्स हैज इंक्रीज्ड, लेकिन अगर उसमें से 500 रुपए नहीं आएगा तो मेरा रिसीवेबल्स क्या हो जाएगा? लेस। तो इसको क्या करूंगा मैं, अब डेबिट नहीं करके क्रेडिट। क्रेडिट और अलाउंस में 1500 का बनाया था जब उसमें पैसा डाल दिया था, अब उसमें से 520 मेरा वाकई में जो है वो एक्सपेंस हो रहा है, तो अब इसमें पैसा जमा नहीं होगा बल्कि इसमें से पैसा निकल जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, क्रेडिट से डेबिट। डेबिट है ना? हाँ सर। जब कभी भी आप एक प्रोविजन बनाते हो टैक्स का, 10,000 का प्रोविजन बनाए, अब ये प्रोविजन में से आप पैसा भी तो पेमेंट करोगे ना, जब आपका टैक्स एक्सपेंस आएगा 2,000, तो जब इसको क्रेडिट किए थे तो ये बढ़ रहा, जब आपका लायबिलिटी, लायबिलिटी का क्रेडिट बैलेंस मतलब लायबिलिटी अगर इंक्रीज होगा तो क्या होगा, क्रेडिट बैलेंस, लायबिलिटी अगर डिक्रीज होगा तो क्या होगा, डेबिट बैलेंस। तो अब आपका अलाउंस उतने से कम हो जाएगा, यानी 1500 का आपने बना के रखा था, अब वो 520 का उसमें उतना कम हो जाएगा। ठीक है, देखिए, सो नाउ आपका लाइक ये तो हो गया था हमारा ना, ये पॉइंट हो गया था, नेक्स्ट पॉइंट था, सो अलाउंस फॉर डाउटफुल डेट्स जो आपका 1500 का बनाए थे वो अब 520, आपको वाकई ही में कोई पैसा नहीं दे रहा है, अनकलेक्टेबल है आपका फिक्स, आपको मतलब कंफर्म हो गया है, तो इसीलिए आपका रिसीवेबल्स इतने से कम हो जाएगा और आपका अलाउंस भी इतने से कम हो जाएगा, क्योंकि उतने का आपने बनाया था, कितने का अलाउंस, 1500 का। अब आपका सही जो भी आपका अलाउंस था वो बैड डेट्स का ही था, तो 1500 रुपए का बैड डेट्स आपने बना के रखा हुआ था, उसमें से 520 कंफर्म हो गया। ठीक है, तो उतना कंफर्म हो गया मतलब उतने का खर्चा आपका कंफर्म फिक्स कंफर्म हो गया कि इतने का खर्चा मेरा हो चुका है ना, तो अब उसको काट के बाकी का पैसा आपका जो रहेगा वो अलाउंस में पड़ा हुआ रहेगा। तो अब देखो आपका अकाउंट रिसीवेबल, देखो अलाउंस फॉर डाउटफुल अकाउंट्स, ये अकाउंट में आप क्या लिखोगे, पहले से आपका क्रेडिट बैलेंस कितना था, देखो मैं बता, हाँ ये अभी मैं अकाउंट्स कर लेते हैं इसको, ये आपका अकाउंट रिसीवेबल अकाउंट, तो इसमें ये कभी भी डेबिट बैलेंस बताता है क्योंकि एसेट है। ठीक है, तो टू बैलेंस ब्रॉड डाउन हमने किया 20,000, और ये हमारा अलाउंस फॉर बैड डेट्स जो भी है, ये हमारा ये हमारा क्रेडिट बैलेंस बताएगा क्योंकि कॉन्ट्रा एसेट अकाउंट है, बाय बैलेंस ब्रॉड डाउन, यानी हमने 1500 का बना के रखा हुआ है। ठीक है, अब क्या होता है, अब ये होता है कि हमारा जो रिसीवेबल है वो 520 से कम हो जाएगा क्योंकि उतना पैसा हमारा डूबने वाला है, और हमारा जो भी खर्चा हमने सोच के रखा था 1500, उसमें से इतने का हमारा हो गया, बाकी का जो बचेगा वो हमारा बचा हुआ अलाउंस रहेगा। तो अब हम क्या करेंगे, हमारा एंट्री था अलाउंस फॉर बैड डेट्स टू रिसीवेबल, तो 520, तो अलाउंस फॉर बैड डेट्स में 520 आ जाएगा टू अलाउंस फॉर बैड डेट्स, ठीक है, नहीं सॉरी टू रिसीवेबल्स, आई एम एक्सट्रीमली सॉरी, वी कैन नॉट राइट दिस नाउ, टू अकाउंट रिसीवेबल कितना हो जाएगा 520, ठीक है ना, करेक्ट है ना? हाँ सर। और यहाँ पर क्या हो जाएगा, बाय अलाउंस कितना 520, तो अब हमें क्या समझ में आएगा, 20,000 का हमारा रिसीवेबल्स था, उसमें से हमारा इतना निकल गया, यानी हमारा जो भी रिसीवेबल्स बचेगा वो बैलेंसिंग फिगर यहाँ आ जाएगा, और हमने 1500 का बना के रखा हुआ था, ये हमारा, अब हमारा जो भी क्लोजिंग बैलेंस होता है वो कहाँ आता है, देखो इसका क्लोजिंग बैलेंस यहाँ पर आ रहा है, नेक्स्ट में ये ओपनिंग हो जाएगा क्योंकि ये एसेट है और एसेट ऑलवेज शोज डेबिट बैलेंस, तो डेबिट में ओपन हो जाएगा, लायबिलिटी का ओपनिंग बैलेंस यहाँ आएगा, आई एम राइट? तो इस साल का जो भी प्रोविजन मैंने बनाया 1500 का बनाया, उसमें से वाकई में इतना हमारा डूब गया, तो बाकी कितना बचेगा, जो भी डिफरेंस बचेगा कितना आएगा, 1500 माइनस 980। अब ये 980 जो है ये हमारा अभी स्टिल हमारा प्रोविजन में इतना पैसा पड़ा हुआ है बना के रखा हुआ,
वो हमारा ओपनिंग बैलेंस हो जाएगा नेक्स्ट का, ठीक है। अब बाकी का जो भी पैसा डूबेगा फिर इसमें से कम हो जाएगा और हम आगे बढ़ते चलेंगे, सही है ना। हाँ सर। तो एक पहले से बना के रख लिए, अब इसमें से हम कट करते जाएंगे, जितना जितना वाकई में बैड डेट हो जाएगा उतना उतना कट करते जाएंगे, ठीक है। हाँ। अगर ये पूरा जीरो हो गया तो हमारा एस्टिमेशन करेक्ट निकल गया, कम ज्यादा हो गया तो प्रॉब्लम चल जाएगा। चलिए अब ये प्रैक्टिकली हमको बहुत अच्छे से समझ में आ गया, आगे बढ़ते हैं। अब देखो, राइटिंग ऑफ अ बैड डेट, द राइट ऑफ डज नॉट इफेक्ट द रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ अकाउंट रिसीवेबल। यानी राइट ऑफ करने से पहले, राइट ऑफ करने से पहले अकाउंट रिसीवेबल कितना था आपका? 20,000 लेस अलाउंस फॉर डाउटफुल डेट्स कितना बना के रखा हमने? 1500 कितना हो गया? 18,500 अब हम उसको राइट ऑफ कर दे रहे हैं, यानी ये बिफोर राइट ऑफ था। अब राइट ऑफ करना है ना, राइट ऑफ करना मतलब निकाल ही देना है कि वो पैसा आएगा ही नहीं, करेक्ट है। तो अकाउंट रिसीवेबल में से कितना निकाल देंगे? 520। वो पैसा आएगा कि नहीं आएगा? नहीं आएगा, खत्म। और लाइक अलाउंस लाइक फॉर डाउटफुल डेट्स कितना बनाया था हमने? 1500। लेकिन अब उसमें से कितना निकाल दिए? 520 निकाल दिए तो 980 बचा। अभी हमारे पास 980 बचा हुआ है उसके अंदर में। तो अब हम जब देखते हैं और ये 980 जब ईयर एंड में फिर से निकाल देते हैं, क्योंकि राइट ऑफ करना होता है ना। हाँ सर। उसमें से अलाउंस में से 520 का बैलेंस कम हो गया, क्योंकि वो हमारा बैड डेट्स कंफर्म हो गया, हमें एक प्रोविजन बना के रखे थे उसमें से उतना कंफर्म हो गया, तो वो निकाल दिया हम लोगों ने। अब हमारे पास बचा हुआ प्रोविजन ये है और 19 ये इसमें से हम लोगों ने निकाल दिया। तो अब जब हम ईयर एंड में जब राइट ऑफ करेंगे इस पूरे को, तो भी हमारा कितना आ रहा है? 18,500 आ रहा है कि नहीं आ रहा है? हाँ सर। हाँ। कोई फर्क दिखा आपको? नहीं सर। दैट्स इट। यानी राइट ऑफ करने से पहले ही हम एस्टिमेट कर चुके थे कि इतना हमारा 1500 का हमारा जो भी हो रहा है वो एक अलाउंस हमने क्रिएट किया था, और हमारा हमने बता दिया था कि हमारा जो नेट रियलाइजेबल वैल्यू होगा रिसीवेबल्स का वो इतना होगा, ठीक है। अब जब प्रैक्टिकली उसको राइट ऑफ भी करने गए तो प्रोविजन भी बना के रखे और एसेट्स भी कम हो जाएगा, है ना। हाँ सर। तो 20,000 में से 520 गया, तो आपका वहां पर रिसीवेबल्स तो कम होना ही है, क्योंकि उतना पैसा डूब रहा है आपका, और आप प्रोविजन बना के पहले से रख चुके हैं, तो उसमें से भी आपको कम करना ही पड़ेगा, क्योंकि ड्यूअल इफेक्ट देना पड़ेगा, तो आपका 18,500 ही होगा। बहुत अच्छे से समझ में आया कि नहीं आया ये पॉइंट? हाँ सर, आ गया। क्लैरिटी से आ गया ना, क्लियर हुआ ना? हाँ सर, हो गया। अब इसमें कोई डाउट है? नो सर। पक्का टेक्निकली आगे बढ़ूं? हाँ सर। To help restore, अब देखिए recovering a bad debt, अगर आपको ये bad debt recover हो जाता है तो आपको क्या होगा, पुराने जो entries आपने बनाए थे उसको आप reverse कर दोगे। ये 520 का आपका पैसा डूब गया था ना? हाँ। तो आपने क्या entry pass की थी? Allowance bad debts to account receivable, अब उसको reverse कर दो, account receivable to allowance for bad debts, ठीक है, और ये पैसा आपको cash के form में आ जाएगा, तो cash to account receivable, finished। okay. ये आपको question करना है। अच्छा, आगे करें या थोड़ा कल करें, आप कैसा करें, या थोड़ा ब्रेक के बाद कैसा? हाँ सर, ब्रेक के बाद करते हैं। एक सेकंड ब्रेक के बाद करें कि आप कल करें? आपकी मर्जी सर, जैसा आपको ठीक लगे। अभी हमें क्या करना है कि अभी इसके बाद मेरे को आपको वो लाइक सेल्स रिटर्न्स का पॉइंट क्लियर करना है, और फिर कुछ भी नहीं है। अब हमको सिर्फ दो मेथड सीखने हैं, वो जो परसेंटेज ऑफ सेल्स मेथड है और एजिंग मेथड है ना। हाँ। जो भी हमारा जो एजिंग मेथड है, वो दो मेथड सीख लिए, और फैक्टरिंग के बारे में डिस्कस करना है। तो लाइक हाफ एन आवर का सेशन कुछ लगेगा, देखते हैं, अगर मुझे टाइम मिलता है तो बताता हूँ, नहीं तो। आपको क्या है, आपका इंटरेस्ट क्या है अभी? इतना काफी आज के लिए, इतना देखना है कि आप बाकी का अभी कर देंगे? ठीक है सर, अपन कल वाली क्लास में कंटिन्यू करें। ठीक है, मैं देखता हूँ, अगर मेरे को 5 o'clock तक कुछ लगा, मतलब अभी 15-20 मिनट, क्योंकि बहुत ही आज कंटिन्यूसली 1.5 घंटा हो गया ना, 1.5 घंटे से भी ज्यादा, अगर लगता है तो हम लोग ले लेते हैं, छोटा मोटा टॉपिक है, फिनिश कर लेंगे। ओके।
या अभी ये एक बार ये मेथड्स में देखता हूँ, एक सेकंड, अगर अभी करना है तो अभी कर देंगे, कुछ है तो नहीं इसमें, सिंपल से मेथड्स हैं, कर देना, हो जाता ना फिनिश फटाफट, ठीक है सर, ओके, थियरी कल कर लेंगे, ठीक है। अब आप एस्टीमेट कैसे कर सकते हो आपके बैड डेट एक्सपेंस को, दो मेथड्स हैं, आप अपने बैड डेट जो भी एक्सपेंस होता है उसको दो मेथड से एस्टीमेट कर सकते हो, ठीक है, बैड डेट बोलो या आपका जो भी अलाउंस जो होता है ना आपका अलाउंस फॉर रिसीवेबल्स, वो एक ही है ना, क्योंकि आपने बैड डेट एक्सपेंस टू अलाउंस फॉर रिसीवेबल्स बताया था, am I right or wrong? हाँ सर। तो अब हम जो भी हमारा अलाउंस फॉर रिसीवेबल्स है या बैड डेट्स जो भी है या हमारा लाइक अलाउंस फॉर अनकलेक्टेबल अकाउंट्स जो भी बोलना है बोल सकते हो आप, अलाउंस फॉर अनकलेक्टेबल अकाउंट्स या अलाउंस फॉर रिसीवेबल जो भी है या बैड डेट एक्सपेंस है, आप उसको ये मेथड से कैलकुलेट कर सकते हो। अब कैसे, देखो, तो परसेंटेज ऑफ सेल्स मेथड, अकाउंट रिसीवेबल मेथड, तो पहला हम देखते हैं परसेंटेज ऑफ, अच्छा अकाउंट रिसीवेबल में भी आपका क्या क्या है, अकाउंट रिसीवेबल में भी आपका परसेंटेज ऑफ अकाउंट रिसीवेबल, एजिंग ऑफ अकाउंट रिसीवेबल, वहां पर जो भी आप अलाउंस बनाओगे वो इन दोनों मेथड से बना सकते हो। यहाँ पर हम अभी लाइक बैड डेट्स के लिए आपके पास दो मेथड है, एक परसेंटेज ऑफ सेल्स, एक अकाउंट रिसीवेबल, अकाउंट रिसीवेबल में भी परसेंटेज ऑफ अकाउंट रिसीवेबल, एजिंग ऑफ अकाउंट रिसीवेबल, ठीक है ना। नाउ परसेंटेज ऑफ सेल्स मेथड, बैड डेट्स एक्सपेंसेस कंप्यूटेड एज फॉलोस, जो भी आपका सेल्स होगा उसमें से जो भी आप एक प्रोविजन बना के रखोगे कितना मेरा बैड डेट हो सकता है, मल्टीप्लाई कर दो आपको मिल जाएगा आपका बैड डेट एक्सपेंस, वो भी कौन सा बैड डेट एक्सपेंस, एस्टिमेटेड। एस्टिमेटेड की बात मैंने क्या की थी आपसे, अलाउंस होता है कि नहीं होता है, अलाउंस होता है, हां दैट्स इट, ये अलाउंस की बात कर रहे हैं हम या प्रोविजन की बात कर रहे हैं। नाउ क्वेश्चन, म्यूजिक लैंड has account has credit sales of $4 lakh in 2015. It is estimated that this much 0.6% of credit sales will eventually prove uncollectible. ठीक है ना, तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, जो भी आपका सेल्स आप सोच रहे हो उससे ये मल्टीप्लाई कर दो आप, एस्टिमेटेड आपका जो भी आपने बना रखा है, क्या बना रखा है, एस्टिमेटेड 0.6% ऑफ द क्रेडिट सेल्स विल बी अनकलेक्टेबल, आपने एक एस्टिमेट बना के रखा है कि आपका इतना परसेंट अनकलेक्टेबल होगा, तो आपने क्या किया उसमें मल्टीप्लाई करके कैलकुलेट कर लिया। नाउ म्यूजिक लैंड्स अकाउंटेंट कंप्यूट्स एस्टिमेटेड बैड डेट एक्सपेंसेस 2400, उसकी एंट्री पास कर दी आपने, बैड डेट एक्सपेंस टू अलाउंस फॉर बैड डेट्स, यानी ये साल का आपने एक अलाउंस बना लिया है, क्रिएट कर लिया है, ठीक है ना, ये साल का एस्टिमेशन निकाल लिया है आपने, अलाउंस निकाल लिया है। लेट्स गो फर्दर, नाउ अब हम देखते हैं अकाउंट्स रिसीवेबल्स मेथड, सो कंप्यूट द एस्टिमेट ऑफ अलाउंस फॉर डाउटफुल डेट्स, ईयर एंड अकाउंट रिसीवेबल, जो भी आपका इस साल का एंड का अकाउंट रिसीवेबल होगा इनटू बैड डेट परसेंटेज लगा सकते हो आप इस मेथड में, कैसे, ईयर एंड अकाउंट रिसीवेबल इनटू बैड डेट परसेंटेज, सो बैड डेट एक्सपेंस पहले आपको क्या करना है, बैड डेट एक्सपेंस कैसे कंप्यूट करोगे आप, टोटल एस्टिमेटेड बैड डेट एक्सपेंस, आपने एक एस्टिमेशन लगा के रखा हुआ है सपोज 1500, ठीक है, और उसमें से आप क्या करोगे, प्रीवियस बैलेंस आपका जो भी है 200 वो निकाल दोगे, तो आपको करंट बैड डेट एक्सपेंस मिल जाएगा। तो प्रीवियस मतलब कौन सा, मैं अभी आपको एग्जांपल से बताता हूं, देखो म्यूजिक लैंड हैज $50,000 इन अकाउंट रिसीवेबल, ठीक है, पहले से ही उसके पास $50,000 का उसको पैसा आना है, ठीक है, उसको इतना पैसा आना है, एंड $200 क्रेडिट बैलेंस इन अलाउंस, यानी उसके पास $200 का क्रेडिट बैलेंस पड़ा हुआ है, यानी उसके पास वो जो भी है वो पहले से ही पड़ा हुआ है, वो यूज नहीं कर रहा है, वो यूज नहीं हुआ या उसके पास पड़ा रह गया, अब वो कैसा है आपको मैं बताता हूं, देखो सबसे पहले आप इसका अलाउंस फॉर बैड डाउटफुल डेट्स का अकाउंट चेक करो, ठीक है, उसमें देखो सबसे पहले आपको क्या करना है, आगे का भी हम पॉइंट देख लेते हैं, पास्ट एक्सपीरियंस सजेस्ट दैट 5% ऑफ रिसीवेबल्स आर अनकलेक्टेबल, तो जो भी उसने क्रेडिट सेल्स किया है उसका कितना परसेंट उसको मतलब अनकलेक्टेबल रहेगा, 2500, एस्टिमेट मिल गया, एस्टिमेट मिल गया, ठीक है। अब ये एस्टिमेट के बेसिस पे हमें देखना है कि इस साल का हमारा बैड डेट एक्सपेंस कितना है, तो ये हमारा एस्टिमेट है सिर्फ, इस साल का हमें बैड डेट एक्सपेंस निकालना है, तो हमारा हमारा मेथड क्या बोलता है, बैड डेट एक्सपेंस कैसे आएगा आपको, टोटल एस्टिमेटेड बैड डेट एक्सपेंस, टोटल एस्टिमेटेड बैड डेट एक्सपेंस कितना है आपका, 2500, सही है गलत है, हां हां हां, उसमें से आप क्या करोगे,
प्रीवियस ईयर का बैलेंस निकाल दोगे जो अलेवेंस अकाउंट में पड़ा हुआ है, ठीक है, उससे आपको करंट ईयर का बैड एक्सपेंस आ जाएगा। तो अभी इस साल का तो निकाल लिया एस्टिमेट, अब प्रीवियस ईयर का निकालते हैं कितना बैलेंस था। प्रीवियस ईयर में देखो आप, आपका जो ओपनिंग बैलेंस था वो 2200 था, कितना था 22, और ये सब आपके उस साल के खर्चे हुए। डेबिट में हम क्या लिखते थे इससे पहले, क्या लिख रहे थे हम लोग, आपके आपका जो भी मतलब अलाउंस फॉर डाउटफुल डेट्स टू रिसीवेबल्स, यानी आपका रिसीवेबल्स कितने से कम हो रहा है, आपका आपका बैड डेट्स कितना हुआ, फरवरी में 800 हुआ, जुलाई में 700 हुआ, और नवंबर में कितना हुआ 600, 500, तो पूरा टोटल कर लिए, कर लीजिए कितना होगा 2000। आपने प्रोविजन कितना बना के रखा 2200, और कितना खर्चा हुआ आपका बैड डेट्स पूरा साल भर में 2000, कितना बाकी रह गया बैलेंस 200, और इस साल का कितना बना के रखा आपने 2500, वो उसमें से आप पिछले साल का निकाल दो कितना है आपका बैड डेट एक्सपेंस इस साल का, मतलब 2300। दैट्स इट, फिनिश। देखो कैसा होता है ये, मेरा जो भी पहले से पड़ा हुआ है इतना इतना मेरा जो है, मैं ओपनिंग बैलेंस बता रहा हूँ, ठीक है, क्लोजिंग बैलेंस में कितना बता रहा हूँ 2300। ये क्लोजिंग बैलेंस मेरे लिए बैड एक्सपेंस है कि नहीं है? तो ये क्लोजिंग बैलेंस मुझे कैसे आया, जो पहले से पड़ा हुआ है और इस साल का जो मैंने प्रोविजन बनाया, इन दोनों का डिफरेंस, इन दोनों का डिफरेंस ही है ना। ऐसा नहीं समझ के आप ऐसा समझो, ओपनिंग बैलेंस आपका ये है, क्लोजिंग बैलेंस आपका ये है, ये आपका ओपनिंग बैलेंस है अलेवेंस में, ये आपका क्लोजिंग बैलेंस है अलेवेंस में, ठीक है, यानी इनके बीच में कितना कितना का डिफरेंस आ रहा है, तो ये आपका इस साल का बैडेड एक्सपेंस नहीं होगा तो क्या होगा, समझ में आ गया? आ गया। आप ही देखो, ये यहाँ पर आपका 2200 है, ये आप दोनों तरफ में आप इसको बैलेंसिंग करोगे, बैलेंसिंग करोगे तो आपको डिफरेंस कहाँ बचेगा, इधर बचेगा, am I right? ठीक है, आपका मैं अभी आपको बता देता हूँ वो कैसे होता है। देखो ये मेरा पिछले साल का अलावेंस है 2200 का बनाया, और मेरे जो भी एक्सपेंस है वो 800, 700, 500 हुए, कितना होता है 2000, ये हुआ मेरा बाई बैलेंस ब्रॉड डाउन। और इस साल का कितना बना के रखा है मैंने, तो अब हम देखते हैं इसको, कितना बचता है 200, ठीक है ना, ठीक है। तो अब ये 200 हमारा जो है, ये हमारा ब्रॉड डाउन हो जाएगा, लेकिन हर साल का जो भी है अभी, मतलब ये हमारा जो है हम बना के रखे हुए 2500 का, तो इतना तो हमारा लाइक जो भी है यूज हो ही जाएगा ना, तो बचेगा कितना, मतलब यही तो हमारा खर्चा होगा इस साल का। दैट्स इट, क्लियर हो गया? हाँ सर। ये तो इस साल यूज ही कर लेंगे ना, उसको छोड़ेंगे थोड़ी, कहीं फेंकेंगे नहीं ना, तो मतलब अगर कैरी भी करेंगे जो भी करेंगे, ये आपका अनएडजस्टेड बैलेंस है जो इस साल एडजस्ट होगा, बाकी का जो भी आपका एडजस्टमेंट करना है आपको 2300 का करना है, तो वो जो एडजस्टमेंट आपको 2300 का करना है वही तो आपका बैडेड एक्सपेंस है। चलो ये तो हो गया। सो या तो कोई बच्चे फॉर्मूले से भी जानना चाहते तो कर सकते हैं, जैसे हमारा टोटल एस्टिमेट 2500 है, प्रीवियस का बैलेंस जो है वो निकाल दिया तो करंट आ जाता है, नहीं तो आप ऐसा भी समझ सकते हो कि ये अनएडजस्टेड है तो एडजस्ट करना बाकी है, और ये इसी से एडजस्ट होगा, तो एडजस्ट होने के बाद जो एडजस्टमेंट करना है जिसे बैड डेट्स की तरह, वो 2300 होगा, ठीक है, गॉट इट, वील गो फॉर द नेक्स्ट वन। ओके, एजिंग ऑफ रिसीवेबल्स मेथड,
अब आपको एजिंग ऑफ रिसीवेबल्स मेथड में क्या करना है, यू हैव टू फर्स्ट क्लासिफाई ईच रिसीवेबल बाय हाउ लॉन्ग इट इज पास्ट ड्यू, यानी कितना लंबा वो लोग हमें टाइम लेते हैं पेमेंट करने के लिए. ईच एज ग्रुप इज मल्टीप्लाइड बाय इट्स एस्टिमेटेड बैड डेट्स परसेंटेज एंड एस्टिमेटेड बैड डेट्स फॉर ईच ग्रुप आर टोटल्ड. टेंशन लेने का नहीं है, क्वेश्चन देखेंगे खुद ही समझ में आ जाएगा. नाउ म्यूजिक लैंड का एक स्केड्यूल दिया हुआ है ऑफ अकाउंट रिसीवेबल बाय एज. तो यहां पर देखो कार्ली अबॉट एक कस्टमर है, जैमी एलन एक कस्टमर है, चावेज एंड्रेस, बैलिशिया कंपनी, टेक्सस रॉ हाइड, ऐसे पूरे कस्टमर्स हैं. इतना हमें रिसीवेबल्स आना है, ठीक है. नॉट येट ड्यू मतलब लाइक आप ऐसा बोल सकते हो कि नॉट येट ड्यू यानी अभी टाइम नहीं आया इसका पैसा लेने का, ठीक है ना. अभी नॉट येट ड्यू इतना है, 1 to 30 days past due, यानी जब ड्यू डेट आ गया उसके बाद आपको इतना आना है उससे, ठीक है. और लाइक 31 to 60 days past due, यानी ड्यू डेट आपने उसको जो भी दिया हुआ है वो ड्यू डेट 31 to 60 days का दिया हुआ है, उसमें फिर आपको 31 to 60 days past due आपको इतना पैसा रिसीव करना है. वैसे इसमें भी आपने उसको 61 टू 90 डेज का टाइम दिया है उसमें इतना, और ओवर 90 डेज का इतना आपको आना है उससे. ये सब हमको एक स्केड्यूल समरी दी हुई है, ये आपको दिया हुआ है इतना आपको मिलना है 1 टू 30 डेज में, ठीक है ना. उसके बाद इस कैटेगरी में आपको इतना पैसा आना है उसके पास, करेक्ट है रॉन्ग है. हाँ सर सही. नॉट येट ड्यू मतलब अभी कोई ड्यू नहीं है इससे, मतलब ये पैसा आपको दिया हुआ ये है और ये आपको इतने दिनों में देगा, ये आपको ऐसे करके देगा, ये आपको ऐसे देगा, ये आपको ऐसे देगा. Now, each receivable is grouped by how long it is past its due date. आप उसको grouping करोगे. Okay. तो आप क्या कर रहे हो, आपका ये जो है जो जो भी आपका 1 to 30 days past due में आ रहा है उनका एक group बन गया. जो भी आपका not due वाला है उसका एक group बन गया. ये कस्टमर जो है ये इतना नॉट ड्यू यानी इतना तो इस टाइम पे दे देंगे, बाकी का 1 to 30 days के बीच में देंगे, ठीक है. तो वो जैसे जैसे आपको पैसा दे रहे हैं वैसा आपका एक स्केड्यूल बन रहा है, वैसे आप उसको ग्रुपिंग कर रहे हो. क्या कर रहे हो, ग्रुपिंग, ग्रुप बनाने. ये ऐसे समझाया हुआ है, इसको एक इजी तरीके से भी समझ सकते हैं. आपके बुक में मैं आपको एक स्क्रीनशॉट भेजूंगा, उसमें तो बहुत इजी तरीके से बताया है, ऐसा कुछ भी नहीं है. मेरे पास एक और भी है, ये देखो आप इसमें वो कैसे बताते हैं. ठीक है, मैं आपको एजिंग मेथड का एक क्वेश्चन भी बता देता हूँ. सर ये अपने टेक्स्ट बुक में एजिंग मेथड का तो कुछ है ही नहीं. आपके टेक्स्ट बुक में कुछ भी नहीं है, वही तो प्रॉब्लम हो रही है मेरे को, इसलिए तो कराना पड़ रहा है हर चीज. आपके उसमें इम्पेयरमेंट भी नहीं था, खाली थियरी दे रहा है बस. नहीं तो मेरा तो आपका क्लास 20 मिनट्स में खत्म हो जाता था, लेकिन ऐसा नहीं है. देखो आप ऐसा दिया हुआ है, ये भी तरीका आपको कैसा बता रहा हूं मैं, आप डायरेक्टली समझ जाओ. वो जो बता रहा है वो आपको प्रैक्टिकली बता रहा हूं मैं, प्रैक्टिकली मतलब ऐसा होता है, ठीक है ना, ऐसा कैटेगराइज किया जाता है. तो आप देखो यहां पर ये तो बड़ा सिंपल है कि एज कैटेगरी 1 से 20 डेज में आपको इतना पैसा आना है, 20 से 40 डेज में इतना पैसा आना है, 40 से 60 डेज में इतना पैसा आना है, 60 से 80 डेज में इतना पैसा आना है, और प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉन कलेक्शन यानी आपने एक प्रोबेबिलिटी बना लिया कि इतना मुझे कलेक्ट नहीं होगा. यानी 1 to 20 days के अंदर में जो भी पैसे आप लगा के रखे हो एस्टिमेशन, उसका 2% आपको नहीं आएगा बोल के लगता है. यानी ये आपका पास्ट एक्सपीरियंसेस से आपने एस्टिमेट्स बना के रखे हुए हैं. समझ में आ रहा है. हाँ सर. हाँ देखो यहाँ पर दिया हुआ है, टिपिकली रिसीवेबल्स आर कैटेगराइज्ड इनटू पीरियड्स, जैसे हमने देखा ना अभी अपने एग्जांपल में स्लाइड में, which are multiples of payment terms. For example, if company sells at payment terms of n, मतलब 20, तो 20-20 days का बना के रख सकते हो time period. कितने दिन का? 20. हाँ, 20. आपको तो वो statistics मालूम है ना, class interval,
हाँ बस हाँ वन सर, टू ट्वेंटी 20 to 40, 40 to 60, 60 से 80, और इसमें इतने इतने पैसे आने हैं आपको, आपका प्रोबेबिलिटी आपके पास रेडी है, मल्टीप्लाई करो आपको मिल जाएगा कितना आपका अनकलेक्टेबल अमाउंट है, फिनिश्ड। हाँ वहाँ भी सर, वही कर रहे हैं हम, वहाँ पर थोड़ा सा आपको एक प्रैक्टिकल सिनेरियो दिया हुआ है, ज़्यादा अच्छा है, इसको समझना ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि आपको रियल टाइम एक कंपनी में काम करेंगे तो ऐसे ही मिलेगा आपको डेटा, ठीक है। तो नॉट येट ड्यू यानी ये नॉट येट ड्यू की कैटेगरी में यहाँ पर है, 1 से 30 डेज की कैटेगरी में ऐसा है, 31 से 60 की कैटेगरी में, 61 से 90 और 90 डेज से ऊपर, इन सबको ग्रुपिंग कर लो, क्लब कर लो, यानी इसका हम क्लब करके क्या मालूम कर लिए कि नॉट येट ड्यू का कैटेगरी ये है, और आप उसका कितना परसेंट सोचते हो, नहीं आएगा 2%, ठीक है। 1 से 30 डेज में इतना की कैटेगरी में ये है आपका जो भी रिसीवेबल्स, आप सोचते हो कि 5% चांसेस है कि मतलब इसका 5% आपको नहीं आएगा, इसका 10% नहीं आएगा, इसका 25 नहीं आएगा, 40 नहीं आएगा, पूरा आपने टोटल किया आपको एस्टिमेटेड अनकलेक्टेबल अमाउंट मिल गया। तो हाँ सर, दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द वेज इन विच यू कैन फाइंड आउट योर योर बैड डेट एक्सपेंस, ठीक है। हाँ सर, टाइम हो रहा है, ठीक है, लास्ट देखते हैं इसको, 1 10 मिनट्स, 5 तक जितना हुआ उतना। हाँ सर, एजिंग ऑफ अकाउंट रिसीवेबल, सो म्यूजिक लैंड हैज एन अनएडजस्टेड क्रेडिट बैलेंस ऑफ 200, अभी हमने देखा ना अनएडजस्टेड क्या था, एंड उसका लाइक एस्टिमेशन कितना लगाया उसने, 2270, दोनों का डिफरेंस कितना आएगा आपका बैड डेट्स, हाँ सर, यानी नॉर्मल एस्टिमेशन से भी करके देख लिया, परसेंटेज बेसिस पे और एजिंग मेथड से भी आपने करके देख लिया, ठीक है। एजिंग मेथड से आपने अपना एस्टिमेट क्लियर, या मैं हाँ लिख सर, के समझाऊं, नहीं सर, समझ आ गया। क्लियर। अब ये आपका समरी है मेथड्स का, ये समरी करके हम रोक देते हैं, क्योंकि कल हम कर लेंगे फैक्टरिंग, ठीक है, फैक्टरिंग। सो बैड डेट्स का एस्टिमेशन आप कर सकते हो लाइक इनकम स्टेटमेंट के हिसाब से और बैलेंस शीट के हिसाब से। इनकम स्टेटमेंट में जो भी आपका एम्फोसिस होगा बैड डेट्स को रिलेटेड, बैड डेट से रिलेटेड, वो होगा मैचिंग के ऊपर, ठीक है। तो आप अगर इनकम स्टेटमेंट वाइज देखते हो तो परसेंटेज ऑफ सेल्स मेथड आपके लिए सही है, सेल्स इंटू रेट आपका बैड डेट एक्सपेंस देगा, ठीक है ना, ठीक है। और बैलेंस शीट वाइज देखते हो तो परसेंटेज ऑफ रिसीवेबल्स या आपका एजिंग ऑफ रिसीवेबल्स, ठीक है। परसेंटेज ऑफ रिसीवेबल्स कैसा होगा, आपका रिसीवेबल्स कुछ ना कुछ तो होगा इनटू आपका एक रेट जो आप सोचते हो कि आपका नहीं आएगा पैसा, हमने देख लिया ना परसेंटेज ऑफ रिसीवेबल्स, ये एजिंग भी देखा है हमने और परसेंटेज ऑफ रिसीवेबल्स भी देखा है, देखा है ना, देख लिया है। और एजिंग ऑफ रिसीवेबल्स में आपने फाइंड कर लिया कैसे होता, उसके बाद आपको क्या करना है, जो भी आपका एस्टिमेशन निकला उसमें से अनएडजस्टेड बैलेंस को आपको एडजस्ट करना है और आपका लाइक बैड डेट का जो भी है अमाउंट कैलकुलेट कर लेना है, ठीक है। अगर अनएडजस्टेड बैलेंस है, क्रेडिट बैलेंस है तो माइनस कर दो, डेबिट है तो ऐड कर दो। क्रेडिट बैलेंस मतलब अभी आपको जो बचा वो क्रेडिट साइड में बचा ना, तो वो आपने क्या किया, सब्ट्रैक्ट कर दिया, क्योंकि क्रेडिट बैलेंस किसको बोलते हैं, आपने देखा ना जब आप रिसीव जब आप अलाउंस ऑफ जो भी आपका जो अलाउंस का अकाउंट बनाए थे तो क्रेडिट साइड में 2200 था और डेबिट साइड में 2000 था, तो आपका बैलेंस किधर बचा, डेबिट में बचा ना, फिर आपने हाँ उसको क्या किया, ब्रॉट डाउन किया तो आपको क्रेडिट बैलेंस आया, ठीक है, तो उसको एडजस्ट कर दिए, और अगर डेबिट में है तो आपको प्लस करना रहेगा। तो ये आपका क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है, एक सेकंड मैं आगे का मैं क्वेश्चन देता हूँ आपको, एक सेकंड। हाँ यहाँ तक हमारा खत्म हो गया, बस हमें फैक्टरिंग करना है, और मैं आपको और भी थोड़े स्क्रीनशॉट्स भेज रहा हूँ, वो भी क्वेश्चन सॉल्व करो आप, हाँ सर, टेक दिस, मैं 2 2 मिनट इसको रोकता हूँ, आप वीडियो में चेक कर सकते हो, टुमारो आई विल डिस्क्लोज ऑल द आंसर्स ऑफ दिस टू यू, ओके। वैसे मेरे पास फैक्टरिंग का एक वीडियो भी अच्छा वाला, लेकिन मैं क्लास में ही ले लूंगा बेटर। ओके। ठीक है, सर, एक बार ओके, कल
ये फैक्टरिंग करके एक बार टेक्सटबुक का भी एक बार मतलब वैसे रिवाइज कर लेंगे सर। कौन सा? नहीं, टेक्स्ट बुक का तो सब कुछ कवर कर दिया ना हम लोगों ने, जो भी आपके टेक्स्ट बुक में है वो सब कवर्ड है। ये स्लाइड जो आपका टेक्स्ट बुक में देख लो आप। उल्टा टेक्स्ट बुक में बहुत कुछ है ही नहीं, मैंने आपको जो कराया है वो करेक्ट कराया है। मेरे पास ग्लीम का बुक, ग्लीम का बुक है मेरे पास, मेरे पास ग्लीम का टेक्स्ट बुक है, वो ग्लीम के टेक्स्ट बुक के स्क्रीनशॉट्स आपको भेजता हूँ मैं क्वेश्चंस, ठीक है? उसके बुक में पूरा का पूरा जो है वो स्टफ मैंने अभी आपको कराया है। ओके 58 सर पेज नंबर, एक सेकंड निकाल, 50 50 58। अच्छा ठीक, 58। देखो 58 ना? हाँ सर। हाँ देखो, आपको पूरा लाइक डिस्काउंट्स एंड इनिशियल रिकॉर्डिंग ऑफ रिसीवेबल्स मैंने आपको बताया ना, आपको नेट रियलाइजेबल वैल्यू पे दिखाना है। हाँ ठीक है। अच्छा, और एक पॉइंट है उसमें, ट्रेड डिस्काउंट वगैरह का भी पता, ठीक है, कि ट्रेड डिस्काउंट कैश डिस्काउंट, ठीक है, हम कल कर लेंगे इसका जो भी, मैं एक बार चेक करके आपको कल बता दूंगा मैं आपको, ठीक है? ओके सर, इसमें कोई टेंशन नहीं है, मतलब एक छोटे मोटे ये मतलब डिस्काउंट का एक एंट्री आ रहा है कैश डिस्काउंट बस, बाकी तो आपका पूरा हो गया है। देखो एलेवेंस मेथड्स हैं, परसेंटेज ऑफ सेल्स हो गया, परसेंटेज ऑफ रिसीवेबल्स हो गया, अभी किया ना एलेवेंस मेथड्स, हाँ हाँ सर, हाँ एंड आपका परसेंटेज ऑफ सेल्स मेथड हो गया है, रिसीवेबल्स मेथड हो गया है, ये देखो आपका रिसीवेबल में से आप निकाल दिए आपका बैड डेट्स, तो आपका नेट रियलाइजेबल वैल्यू आ गया रिसीवेबल्स का, ठीक है, और जो भी है हमारे जितने भी, मतलब आप एक बार इसको टेक्स्ट बुक को रीड करोगे और जो भी आप चेक करोगे ना उसमें से लाइक अपना स्लाइड से, आपको पूरा क्लैरिटी आ जाएगा। और कल कुछ भी है तो आई विल जस्ट सी फॉरवर्ड एंड आई विल एक्सप्लेन यू, कोई इश्यू नहीं है उसके अंदर में। ये देखो आपका एजिंग मेथड का भी क्वेश्चन दिया हुआ है। हाँ सर, देख आप इसको फिनिश कर लो आप, बस कल हमको फैक्टरिंग रहेगा थोड़ा सा, रिटर्न्स एंड अलाउंसेस बाकी है, ये मैंने नहीं करा पाया, ये कराऊंगा और फैक्टरिंग कराऊंगा, और इसके जो भी छोटे मोटे कुछ एक्स्ट्रा है तो समझा दूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कल कर लेंगे। कल एक वन आधा घंटा 45 मिनट्स का सेशन ले लिए तो हो जाता, एक बार अच्छे से कर लिए तो परफेक्शन आ जाता ना सब्जेक्ट में। हाँ सर, अभी ये पूरा वीडियो मैं वापस में गो थ्रू करूंगी, आपको पूरा इतना अच्छे से समझ में आ जाएगा कि आपको कोई टेंशन नहीं लगेगा, ठीक है? और मैं स्क्रीनशॉट भी भेज, हाँ सर, कल नॉर्मल शाम को होगा सर क्लास? हाँ, सेम टाइम पर। ओके, सेम टाइम मतलब वही शाम को ना सर? शाम को तारा। हाँ ओके सर, ओके, थैंक यू सर, बाय।